ହଉ ତାହେଲେ ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଆଜି ପୂର୍ବଥର ପଢ଼ାହେଇଥିଲା ଯେ ରିଫ୍ଲେକ୍ସନ୍ର ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରାହେଇଥିଲା ତାର ଲ କୁହାହେଇଥିଲା ଆଉ ଡେଭିଏସନ୍ ଇନ୍ ଦି ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ ପଢ଼ାହେଇକି ସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କରାହେଇଥିଲା ତାହେଲେ ଆଜି ଯେଉଁଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରାଯିବ ରିଫ୍ଲେକ୍ସନ୍ ଇନ୍ ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ ସେକେଣ୍ଡ ପାର୍ଟଟା ଯେଉଁଟାକି ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ଟା ଆଜି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେବ ତ ରିଫ୍ଲେକ୍ସନ୍ ଇନ୍ ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ରେ ଡେଭିଏସନ୍ ସରିଲା ପରେ ନେକ୍ସଟ ଯେଉଁଟା ଆସୁଛି ଦେଖ ସମସ୍ତେ ରୋଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଦି ମିରର୍ ରୋଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଦି ମିରର୍ ମିରର୍ର ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଏଠି ରୋଟେସନ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ରୋଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଦି ମିରର୍ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଠି ରୋଟେସନ୍ ଯେ କରାହେଉଛି ଭଲରେ ବୁଝିବ ସମସ୍ତେ ଏଇଠି ଯେ ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍କୁ ଆମେ ଗୋଟେ କିଛି ଆଙ୍ଗେଲ୍ ରୋଟେସନ୍ କରିବା ଯିଏକି ଦେଖିବା ଆମେ ରୋଟେସନ୍ ହେଇସାରିଲା ପରେ ଯେ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ୍ ରେଟା କେତେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ସିଫ୍ଟ ହେବ ହେଲା କି ତ ଦେଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ରୋଟେସନ୍ ଟୁ ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ କହୁଛି ଏଠାରେ ଏଇଟା ହେଉଛି ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ ହେଲା କି ଆମେ ଜେନେରାଲି ପଡ଼ିଥିଲା କୋଷରେ କୁହାହେଇଥିଲା ଏଇଟା ହେଉଛି ରେଗୁଲାର ରିଫ୍ଲେକ୍ସନ୍ କଥା ଆମେ କହୁଛେ ରେଗୁଲାର ରିଫ୍ଲେକ୍ସନ୍ ମାନେ ହେଉଛି ମିରର୍ର ଉପର ସର୍ଫେସ୍ ଯେଉଁଟା ରହୁଛି ସେଟା ଫୁଲି କ'ଣ କରାହେଇଥିବ ପଲିସ୍ କରାହେଇଥିବ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ କେସ୍ରେ ରିଫ୍ଲେକ୍ସନ୍ ଯେ କରାହେବ ଏଇ କେସ୍ରେ ତ ଆମେ ପ୍ରଥମ କ'ଣଟା ଡ୍ର କରୁଥିଲେ ଏଇଠି ଗୋଟେ ନର୍ମାଲ୍ ଡ୍ର କରୁଥିଲେ ନର୍ମାଲ୍ ନର୍ମାଲ୍ ଯେଉଁଟା ସର୍ଫେସ୍ ସାଙ୍ଗରେ ସବୁବେଳେ କେତେ ଡିଗ୍ରୀ କରିବ ଏଇଟାରେ 90 ଡିଗ୍ରୀ କରିବ ଦେଇକି ଏଇଟା ଆସୁଥିଲା ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟରେ ଏଇଟା ଯାଉଥିଲା କ'ଣ ଏଇଟାରେ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟରେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ ଯଦି ଏଇ କେସ୍ରେ ଥିଟା କରିବ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ବି ଆଙ୍ଗେଲ୍ କେତେ କରୁଥିଲା ଥିଟା ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଥିଟା ଆଙ୍ଗେଲ୍ଟା ମେଜର୍ କେଉଁଠି କରାହେଉଥିଲା ଏଇଟା ନର୍ମାଲ୍ ପାଖରୁ ମେଜରମେଣ୍ଟ କରାହେଉଥିଲା ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ କେସ୍ରେ ଆମେ ଏଇନା ମିରର୍କୁ ରୋଟେଟ୍ କରିବା ତ ମିରର୍କୁ ରୋଟେଟ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ଦେଖିବା ଏଠି ସିଚୁଏସନ୍ କ'ଣ ହେଉଛି ପ୍ରଥମ କେସ୍ରେ ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟରେ ଆଉ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ କରୁଛନ୍ତି ଥିଟା ନର୍ମାଲ୍ ସାଙ୍ଗରେ ଆଉ ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ଟା ଷ୍ଟ୍ରେଟ୍ ଅଛି ଏଇନା ଦେଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ମିରର୍କୁ ଆମେ ରୋଟେସନ୍ କରିବା ମିରର୍କୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ରୋଟେସନ୍ କଲେ ଏଇଟା ଦେଖ ସମସ୍ତେ ମିରର୍ଟା ପ୍ରଥମ ଏମିତି ଥିଲା ଷ୍ଟ୍ରେଟ୍ ଥିଲା ତାକୁ ଆମେ କିଛି ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ସିଫ୍ଟେଡ଼୍ କରୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସପୋଜ୍ ଧର ମିରର୍ଟା ଯେ ସିଫ୍ଟେଡ଼୍ ହେଇଛି ଏଇ କେସ୍ରେ ଏଇଠୁ ଏତିକି ଆଙ୍ଗେଲ୍ ଯେ ସିଫ୍ଟ ହେଇଛି କେତେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ ସିଫ୍ଟ ହେଇଛି ଆଲଫା ହେଲା ସପୋଜ୍ ଧର ମିରର୍ଟା ପ୍ରଥମ ଏଇ କେସ୍ରେ ଷ୍ଟ୍ରେଟ୍ ଥିଲା ଏମିତି ତାକୁ ଆମେ କେତେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ ରୋଟେସନ୍ କଲେ ଆମେ ଆଲଫା ଆଙ୍ଗେଲ୍ ରୋଟେସନ୍ କରିବୁ ତ ଆଲଫା ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ଯଦି ଆମେ ରୋଟେସନ୍ କରିବା ଆଉ ଏଇ କେସ୍ରେ ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟ ରେକୁ ଫିକ୍ସ ରଖିବା ତାପରେ ଦେଖିବା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ ରେଟା କେତେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ସିଫ୍ଟେଡ଼୍ ହେଉଛି ହେଲା କି ତ ଜେନେରାଲି ୟାର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା କେମିତି ଆସେ ମୁଁ ତାଙ୍କେ ଲେଖିଦେଉଛି ସମସ୍ତେ ଲେଖିଦେବ ଆଗେ ତାପରେ ୟାର ପ୍ରୁଫ୍ଟା ଆମେ କରିବା ଯେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା ହେଉଛି ଏଇ କେସ୍ରେ ପ୍ରୁଫ୍ଟା ଇ ବି ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ ରୋଟେଟ୍ ବାଇ ଏନ୍ ଆଙ୍ଗେଲ୍ ଆଲଫା ଦେନ୍ ଦି ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଡେଭିଏଟ୍ ବାଇ ଏନ୍ ଆଙ୍ଗେଲ୍ ଟୁ ଆଲଫା କିପିଂ ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟରେ ଫିକ୍ସ ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟ ରେଟାକୁ ଫିକ୍ସ ରଖିକିନା ଆମେ ଲେଖୁଛେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ ରୋଟେଟ୍ କରୁଛୁ ଆଲଫା ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ତାହେଲେ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଡେଭିଏଟ୍ କେତେ କରିବ ଟୁ ଆଲଫା ଆଉ ସେଇଠି ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟ ରେଟାକୁ କ'ଣ କରାହେଇଛି ଫିକ୍ସ କରାହେଇଛି ହେଲା ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ ଏଇଠି ୟାକୁ ଆମେ ମୋତେ ପ୍ରୁଫ୍ କରିବା ସମସ୍ତେ ଲେଖିଦିଆକୁ ଆଗେ ଭଲସେ ଦେଖିବାକୁ ପ୍ରୁଫ୍ କରିବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେ ଏଇଟା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଡେଭିଏଟ୍ କରିବ ଟୁ ଆଲଫା ଆଉ ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟ ରେଟ୍ କ'ଣ କରାହେଇଛି ଫିକ୍ସ କରାହେଇଛି ହେଲା କି ତ ରୋଟେସନ୍ ଆମେ କ'ଣ ପାଇଁ କରୁଛେ ପଢ଼ିବା କ'ଣ ପାଇଁ ରୋଟେସନ୍ ଅଫ୍ ଦି ମିରର୍ଟା ଜେନେରାଲ୍ କେସ୍ରେ ଆମେ ଯେତିକି ମିରର୍ ଦେଖୁଛେ ଆମେ ରିଏଲ୍ ୱାର୍ଲଡ଼୍ରେ ସବୁ ମିରର୍ଟା ସବୁ ଷ୍ଟ୍ରେଟ୍ ନଥାଏ ତୁମେ କିଛି ନା କିଛି ଗୋଟେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ତୁମେ ଡେଭିଏଟ୍ ହେଇକି ଥାଆନ୍ତି ତ ଦେଖିବା ଆମେ କେତେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ସିଫ୍ଟେଡ଼୍ କରିବା ଦ୍ୱାରା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ ରେଟ୍ଟା କେତେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ ସିଫ୍ଟ ହେଉଛି କାହିଁକିନା ଆମେ ଘରେ ବି ଯେଉଁ ମିରର୍ ରଖୁଛେ ଆମେ ସେଟା ତ ଷ୍ଟ୍ରେଟ୍ ଆମକୁ ଦେଖାଯାଉଛି ରିଆଲିଟିରେ ସେ କିଛି ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ସିଫ୍ଟେଡ଼୍ ଥାଏ କାହିଁକି ଭାଇ କାହିଁକିନା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଏକା ଆମେ ଯେମିତି ଆମ ଆଖିକୁ ଆସିକି ଠିକ୍ରେ ପହଞ୍ଚିବ ପହଞ୍ଚିଲେ ଆମେ ଅବଜେକ୍ଟଟାକୁ କ୍ଲିଅରଲି ଦେଖିପାରିବା ସେଥିପାଇଁ ସମସ୍ତେ ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ କିଛି ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ସିଫ୍ଟ କରାଯାଏ ତ ସେଇ ହିସାବରେ ଇନ୍ସିଡେଣ୍ଟରେ ତ ଫିକ୍ସ ରହିଲା ତ ଦେଖିବା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ ରେଟା କେତେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ରେ ସିଫ୍ଟେଡ଼୍ ହେଉଛି ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ ଏଇଠି
प्रथम केस रे मिरोटा स्ट्रेट थिला तापर से केते एंगल शिफ्टेड हिची अल्फा रे तो जते मिरोटा एमिति थिला देखो बोलसे नॉर्मल टा केमती स्ट्रेट अछि एमती जते मिरोटा एमिति शिफ्टेड हे गला देखो एपोटे शिफ्टेड हे हिची तो देखो एमती थिला बेलकु नॉर्मल टा एमती आस्तला नॉर्मल सब बेले सरफेस रे केते डिग्री कहिबो 90 डिग्री तो जते बेले ये तळकु शिफ्ट हिची तो देखो बर्तमान एना एमती मिरोटा अछि सरफेस एटा रहिला तो नॉर्मल देखो प्रथम एमिति स्ट्रेट आसुथिला एना नॉर्मल टा देखो शिफ्ट हिची देखो मिरर जो एमती हो गला तो नॉर्मल टा देखो ना शिफ्टेड कुआडे हो ना तो मुझे हाथ रखिला पर देखो नॉर्मल टा मुझे ड्र करुच तो नॉर्मल टा कौ लाइन आस लाइन आसन देखो तुम से नॉर्मल टा मुझे ड्र देखो समझते बुझ बोलते नॉर्मल टा आसला यही लाइन कौन पाई क्या नॉर्मल सब सरफेस के डिग्री कर 90 डिग्री तो बर्तमान नॉर्मल जो शिफ्ट हो गला एंगल भी चेंज होना एंगल चेंज हला माने रिफ्लेक्टेड रे इंसिडेंट रे भी चेंज हो तो से देखो मुझे क्वेश्चन लिखी ये आम प्रूफ करवा रिफ्लेक्टेड रे टा केते एंगल घूरू अल्फा रे कीपिंग इंसिडेंट रे फिक्स इंसिडेंट रे को हाथ मारा ना इंसिडेंट रेटा जमी अच्छे सेमती रहा तो बर्तमान रिफ्लेक्टेड रे टा डेविएट हो तो जिते बार नॉर्मल टा एमती थी रिफ्लेक्टेड रेटा एमती जाऊला यही भाया जाऊला स्ट्रेट जाऊला यहीना नॉर्मल जदि एपटे शिफ्ट हो गला तो जापरच समस्त डायग्राम देखिकिना रिफ्लेक्टेड रेटा कौपटे शिफ्ट हम तेल रिफ्लेक्टेड रेटा डाण को शिफ्ट होटे जदि डाण को शिफ्ट हम रिफ्लेक्टेड रेपटे शिफ्ट होगा रिफ्लेक्टेड है कि प्रथम रिफ्लेक्टेड रेटा एमती जाऊला नॉर्मल टा एपटे शिफ्ट है एपटे शिफ्ट हे द्वारा रिफ्लेक्टेड रेटा यपटे शिफ्ट हम ये कथा तो बर्तमान एना से काढ़ा ये डेविएशन रिफ्लेक्टेड के एंगल हम 2α है कि देख नाम दे देख ये ओ एटा नाम दे प्रथम नॉर्मल थी एन न्यू नॉर्मल नाम दे दूसरी एन डैश इंसिडेंट रे आई रिफ्लेक्टेड रे आर न्यू रिफ्लेक्टेड रे आर डैश है एक्चुअली इंसिडेंट रे भी शिफ्ट हवा कथा कि आम क्वेश्चन देचे इंसिडेंट रे को फिक्स कराई से रिफ्लेक्टेड रे को आम शिफ्ट करूँ तो वर्तमान देख ये आई एटा ओ न्यू आमर जो ओरिजिनल नॉर्मलटा थी नाम दिखाई एन न्यू नॉर्मलटा है एन डैश रिफ्लेक्टेड रे भी नाम दिखाई आर एटा के आर डैश तो देखी पार्छ आर रु आर डैश को एंगेल शिफ्ट होती तो ये जो एंगेलटा शिफ्ट होती यहाँ प्रूफ करवा के 2α तो बर्तमान देख सिंपल से जोमेट्री पकड़ जोमेट्री काढ़ा देखो मुझे लिखुची आईओ एन समस्त देखी पार्छ आईओ एन एंगेलटा पाई समस्ते आईओ एन के डिग्री आईओ एन टाइम लिखाई के खाई थीटा है कि तापर से कह आरओ एन तभी के थीटा तापर देख नेक्स्ट तापर कह ये जदि अल्फा एंगेल घूरी ये जी एंगल शिफ्ट होती नॉर्मल भी से एंगल शिफ्ट हम क्या जमी एंगेल घूर तो सेमती ये शिफ्ट हो तो यही एंगेलटा भी कैसे आसो अल्फा बुझीगला तो बर्तमान देख ये आसो तो एन ओ एन डैश कैसे आसो अल्फा है कि एन ओ एन डैश आसला अल्फा तापर देख आम काढ़ा कौ एंगेलटा काढ़ एक्चुअली देख मुझे लिखी दूँ आर ओ आर डेस आमको यही एंगेलटा दरकार देख कौन बुझीपाल मैंने रिफ्लेक्टेड रेटा आम प्रूफ करवा ना के शिफ्टेड होती देख आर ओ आर डेस ये तो काढ़ा ना 2α बोली तो देख ये जोमेट्री माइनस करवा किसी एक्सट्रा नहीं अच्छा प्रथम जो नॉर्मल सागर आईओ एन थीटा थी न्यू नॉर्मलटा के एन डैश तो बर्तमान लिखुच देख समस्ते आईओ एन डैश देख समझ पाई कि एंगेल देख आईओ एन डैश आईओ एन डैश तो देख समस्ते आईओ एन डैश के अल्फा ये के थीटा टोटल के अल्फा प्लस थीटा तो सिमिलरली आर डैश ओ एन डैश सी भी के अल्फा प्लस थीटा हम क्या इनसीडेंस एंगल और रिफ्लेक्शन एंगल सब कौन हुए सामान हुए आई इक्वल टू के आर जदि आई इक्वल टू आर हम तेल आर डैश ओ एन डैश भी एटा सागर सामान हम के अल्फा प्लस थीटा बास तापर इना काढ़ नेक्स्ट देख
हमको देख आर डैश ओ एन डैश मिल गला माने ए टोटल एंगल टा हमको मिल गला देखो ए टोटल देखो समझते टोटल टा मिल गला ए टोटल रु एटा माइनस कर देले मते एटा मिल जइबो एसी करिया छी टोटल रु एसी की माइनस कर दिबी तो मते ए पार्ट मिल गला ए पे देखो सही एंगल टा खुजी बतवान मु आर ओ एन डैश आइल समझ देखो आर ओ एन डैश देखो सही एंगल टा देखो डायग्राम में जानि पछो कते होछि आर ओ एन डैश देखो आर ओ एन डैश देखो ए थीटा ये कहते हो ची अल्फा तो ये बाकी एंगल कहते हैं बताले मोजीटा आर ओ एन डैश अल्फा थीटा माइनस अल्फा तो थीटा माइनस अल्फा बुझे ला तो आर ओ एन डैश होता है थीटा माइनस अल्फा तो मिल गया आर डैश ओ एन डैश रू आर ओ एन डैश का माइनस को दबा बाहर जो भाई ना मतलब आर ओ आर डैश इक्वल टू अल्फा प्लस थीटा जरा टोटल टा ये अल्फा प्लस टोटल टा अल्फा प्लस थीटा ये तो ये छोटिया एंगल टा छोटिया एंगल कहते बाहर जो हमारे माइनस कते हो थीटा माइनस अल्फा हला टोटल टरु छुटिया ना माइनस माइनस को दबाई ना अल्फा प्लस थीटा माइनस थीटा प्लस अल्फा थीटा थीटा कैंसिल कते बाजी गला इटा बुझला तो रखि दे समस्त इटा प्रूफ हे गला 2 अल्फा एटा क्वेश्चन पढे गुटे हला कि 2 मार्क पर क्वेश्चन आसे काउंसिल बोर्ड रे इटा जे इंसिडेंट रे को जदि हमें फिक्स करिबा मिरर जदि अल्फा एंगल रे घुरिबो ताले रिफ्लेक्टर रे केते एंगल घुरिबो 2 अल्फा मन रेले कथाटा तो वर्तमान ए केस रे जदि मु कहिबी मिरर टा जदि शिफ्टेड हला 30 डिग्री रे इंसिडेंट रे को फिक्स रखाई छी ताहले रिफ्लेक्टेड रेटा ये कैसे एंगल ले शिफ्टेड हबो जानि पछो कते बैठा रे ये 30 माने ये कते हबो 60 डिग्री बुझियाला जदि कहिथिबो रिफ्लेक्टेड रेटा शिफ्टेड होउची एटा थिला इंसिडेंट रे एटा ला रिफ्लेक्टेड रे जदि कहिथिबो रिफ्लेक्टेड रे शिफ्टेड होउची 90 डिग्री रे 90 दबाने रिफ्लेक्टर एटा शिफ्टेड होची 30 डिग्री रे ताले मिरर टा केते एंगल घुरी दिबो एते बुझै पइबो 15 डिग्री बुझाई हो यार बुझियाला एटा तुमते क्वेश्चन आसे मन रखि दिबो रिफ्लेक्ट इन मिरर टा जति के एंगल घुरीबो रिफ्लेक्टर रे तारो 2 गुणा हो हला तो एटा हला रोटेशन ऑफ द मिरर नेक्स्ट आबर जीवा रोटेशन ऑफ द मिरर परे रोटेशन पर लेखो समस्ते स्टार्ट करिवा नंबर ऑफ इमेजेस इन प्लेन मिरर नंबर ऑफ इमेजेस इन प्लेन मिरर हला वर्तमान इमेज कथा कौन आसला देखो ये केतना इमेज साइज हो देखा टे गोटे मन पक गोटे ऑब्जेक्ट आ गोटे इमेज है लेन मिरर पाखे आम जो ढड़ाई देखुचे मिरर सामने आम जो ढड़ाई देखुचे मिरर सामने आम जो ढड़ा ऑब्जेक्ट मिरर जो देखुचे कौन टा इमेज है कि तो ऑब्जेक्ट और इमेज यहाँ दुई प्रकार अच्छी गोटे रियल अच्छी आ गए वर्चुअल अच्छी रियल आउट ऑफ वर्चुअल रियल ऑब्जेक्ट भी अच्छी वर्चुअल ऑब्जेक्ट भी अच्छी रियल इमेज भी अच्छी वर्चुअल इमेज भी अच्छी तो बहुत सर ठीक से जानदेव टी ऑब्जेक्ट और इमेज विषय में जान सारापर केमी नंबर ऑफ इमेजेस तैयारी हो विषय में जानवा तो ऑब्जेक्ट मुझे कहली दुई रकम अच्छी गोटे रियल ऑब्जेक्ट आ गोटे वर्चुअल ऑब्जेक्ट देख कहूँ ये ऑब्जेक्ट है कि तो ये ओ पॉइंट को नाम दीजिए गोटे ऑब्जेक्ट गोटे पॉइंट ऑब्जेक्ट ये ऑब्जेक्ट देखी पार्छ समस्ते मिरर सामने अच्छे तो जदि मिरर सामने ऑब्जेक्टा अच्छी जदि आम यू रेगा डाइवर्ट करवा रेगा डाइवर्ट करवा कि जदि ऑब्जेक्ट रु रे डाइवर्ट हो जाता हूँ रियल ऑब्जेक्ट बर्तमान जदि ऑब्जेक्टा मिरर पक्षपटे रखा जदि रे आसिकिना कनभर्ज हम कनभर्ज
କନଭର୍ଜ ଡାଇଭର୍ଜ ବିଷୟରେ ମୁଁ ପୂର୍ବଥର କହିଥିଲି ଆଗରୁ, କନଭର୍ଜ ମାନେ ସବୁକୁ ଆସି ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ମିଶିବେ, ଡାଇଭର୍ଜ ମାନେ ଗୋଟେ ଜାଗାରୁ ବାହାରିବେ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ଆସିକିନା ଏଠି ଏଇଟା ହେଲା ଦେଖ ରେ ଦୁଇଟା, ପ୍ରଥମ ଦେଖ ଏଇ କେସ୍ରେ ଡାଇଭର୍ଜ ହେଉଛନ୍ତି, ଏଠି ଦେଖ କନଭର୍ଜ ହେଉଛନ୍ତି। ଆଉ ମିରର୍ ସାମ୍ନାରେ ଯିଏ ଅଛି ସେଇଟା ହେଲା ରିଆଲ, ମିରର୍ ପଛପଟେ ଯିଏ ଅଛି ସେ ହେଲା ଭାର୍ଚୁଆଲ, ତାକୁ ଦେଖାଯିବନି। ଭାର୍ଚୁଆଲ ମାନେ ଯେଉଁ ଜିନିଷଟା ସତରେ ନାହିଁ ଆମେ ତାକୁ ଇମାଜିନ୍ କରୁଛେ ଭାର୍ଚୁଆଲ, ହେଲା କି ରିଏଲ ମାନେ ଯେଉଁ ସତରେ ଦେଖୁଛେ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ କେସ୍ରେ ଦେଖ ଏଠୁ ରେଗ ଗଲା, ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ କଲା କେଉଁଠି, ଲେନ୍ ମିରର୍ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ କଲା, ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ କରିସାରିଲା ପରେ ଏଇପଟେ ଗୋଟେ ରେ ପଳେଇବ, ଆଉ ଗୋଟେ ରେ ଏଇପଟେ ପଳେଇ ଆସ, ଠିକ୍ କଲ। ତ ରିଫ୍ଲେକ୍ସନ୍ ହେଇକିନା ଇଏ ପଟେ ପଳେଇଲା, ଇଏ ପଟେ ପଳେଇ ଆସିଲା, କେନେ ଏଇଟା ହେଲା ନର୍ମାଲ ଲାଇନ୍ଟା, ଏଇଟା ବି ନର୍ମାଲ ଲାଇନ୍ଟା। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ କେସ୍ରେ ଏଇ ଯେଉଁ ଦୁଇଟା ରେ ଏପଟେ ଗଲେ, ଏମାନେ କେବେ ତ ଦୁଇଜଣ ସାରା ମିଟ୍ କରିପାରିବେ ନାହିଁ, ଇଏ ଏପଟେ ପଳେଇଲା, ଇଏ ଏପଟେ ପଳେଇ ଆସିଲା। ତ ଏଇ ଦୁଇଜଣଙ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ପଛକୁ କନଭର୍ଟ କରିକି ମିଶେଇବା, ହେଲା। ତ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଆଗରୁ ଗୋଟେ କଥା କହିଲି, ଯେଉଁଠି ଡାଇଭର୍ଜ ହେଇଥିବ ସେଇଟା ହେଲା ରିଏଲ, ଯଦି ଯେଉଁଠି କନଭର୍ଟ କରିବା ସେଇଟା କିସ ହେଇଗଲା ଭାର୍ଚୁଆଲ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବ ଯେ ମୁଁ ଏଠି ପଛକୁ କନଭର୍ଟ କରିକି ମିଶେଇଛି, ପଛକୁ କନଭର୍ଟ କରିକି ମିଶେଇବି, ଆଉ ଯଦି ମୁଁ ପଛକୁ କନଭର୍ଟ କରିକି ମିଶେଇବି ସେଇଠି ତିଆରି ହେବ ଭାର୍ଚୁଆଲ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇମେଜ୍ ଫର୍ମେସନ୍ କେମିତି ହେଉଛି ଦେଖ, ଇମେଜ୍ ଯେଉଁ ଫର୍ମେସନ୍ଟା ହେଉଛି ଏଇ କେସ୍ରେ, ଯେଉଁଠି ଦୁଇଟା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ମିଶିବେ ସେଇଠି ତିଆରି ହୁଏ ଇମେଜ୍, ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଯେଉଁଠି ମିଶିବ ସେଠି ତିଆରି ହେବ ଇମେଜ୍, ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ନ ମିଶିଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଇମେଜ୍ ତିଆରି ହେବ ନାହିଁ। ସେଥିପାଇଁ ଏଇ ଦୁଇଟା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ କେବେ ମିଶିବେ ନାହିଁ, ପଛକୁ ଟାଣିକି ମୁଁ ମିଶେଇଲି ସେଥିପାଇଁ ଏଇଠି ଇମେଜ୍ଟା ତିଆରି ହେଲା। ଏଇ କେସ୍ରେ ଦେଖ ସେମିତି ଏଇଠି ରିଫ୍ଲେକ୍ସନ୍ କରି ଏପଟେ ଆସିଲା, ଇଏ ଏପଟେ ଗଲା, ଏଇଠି ଦେଖ ଦୁଇଟା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଆପେ ଆପେ ମିଶିଯିବ। ତ ମିଶିବା ଦ୍ୱାରା ଯେଉଁଠି ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ମିଶିବେ ସେଠି କ'ଣ ତିଆରି ହେବ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ପଛକୁ ଟାଣିକି ଜବରଦସ୍ତି ମିଶେଇବି କନଭର୍ଜ କରିବି, କନଭର୍ଜ ହେଲା ମାନେ ତିଆରି ହେବ ସେଇଟା ଭାର୍ଚୁଆଲ ଇମେଜ୍। ଯଦି ଦୁଇଟା ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଆପେ ଆପେ ମିଟ୍ କରିବେ, ମୋତେ କନଭର୍ଜ କରିବା ଦରକାର ନାହିଁ, ସେଠି ତିଆରି ହେବ ରିଏଲ ଇମେଜ୍। ସେଥିପାଇଁ ଏଇ ଯେଉଁ ଅବଜେକ୍ଟଟା ଥିଲା ପ୍ରଥମ, ଏଇଟା କ'ଣ ଅବଜେକ୍ଟଟା ଥିଲା, ରିଏଲ ଅବଜେକ୍ଟ, ହେଲା କି। ଏଠି ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ଟା ତିଆରି ହେଲା କ'ଣ ଇମେଜ୍ ତିଆରି ହେଲା, ଭାର୍ଚୁଆଲ ଇମେଜ୍। ଦେଖ ତମେ ଯେଉଁ ବୁଝିପାରୁଥିବ ରିଏଲ ଅବଜେକ୍ଟଟା ତିଆରି କରୁଛୁ ଭାର୍ଚୁଆଲ ଇମେଜ୍, ଆଉ ଏଠି ଯେଉଁ ଅବଜେକ୍ଟଟା ଥିଲା ମିରର୍ ପଛପଟେ ୟାକୁ ତ ଦେଖି ହେବନି ନା, ତାକୁ ଇମାଜିନ୍ କରୁଛୁ ଆମେ, ଏଇଟା କ'ଣ ଆସିଲା ଭାର୍ଚୁଆଲ ଅବଜେକ୍ଟ। ଆଉ ଏଇଠି ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ଟା ତିଆରି ହେଲା ଏଇଟା କ'ଣ ତିଆରି ହେବ, ରିଏଲ ଇମେଜ୍, ହେଲା। ତ ଏଇଠୁ ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିଲେ ଦେଖ, ଏଇଠି ଯଦି ଆମେ ମିରର୍ ସାମ୍ନାରେ ଛିଡ଼ା ହେବା ତାହେଲେ ସେଇଟା ଆମେ ହେଲେ ରିଏଲ ଅବଜେକ୍ଟ, କିନ୍ତୁ ଲାଇଟ୍ଟା ଆମ ଦେହରେ ପଡ଼ିଲା, ପଡ଼ି ସାରିଲା ପରେ କେଉଁଠି ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ କଲା ମିରର, ମିରର ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ କଲା ପରେ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ଼୍ରେ ଏକା ଏଇଭଳିଆ ଯିବ ଏଇ ଚିତ୍ର ପରେ। ତ ଆମେ ଯେଉଁ ମିରରରେ ଇମେଜ୍ ଦେଖୁଛେ ଏଇଟା କ'ଣଟା ଦେଖୁଛେ ଆମେ, ଭାର୍ଚୁଆଲ ଇମେଜ୍। ଯଦି ଆମେ ମିରର ପଛପଟେ ଅଛେ ତାହେଲେ ଆମର ଇମେଜ୍ ତ ମିରର ସାମ୍ନାରେ ଆସିବନି, କାରଣ ମିରର ପଛପଟଟା ଦେଖିପାରୁଛୁ ଗୋଟେ ପ୍ଲାଏ ଦିଆଯାଇଥାଏ କି ସିଲଭର ଦିଆଯାଇଥାଏ, ତ ମିରର ସାମ୍ନାରେ ତ ଆସିବନି। ସେଥିପାଇଁ ସେଇଠି ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ ତିଆରି ହେବ ସେଇଟା ହେବ କ'ଣଟା, ରିଏଲ ଇମେଜ୍। ତ ତୁମେ ଏଠୁ ଦେଖି ଜାଣିପାରୁଥିବ କେଉଁ ଅବଜେକ୍ଟକୁ ଆମେ ଦେଖିପାରିବା, ରିଏଲ ଅବଜେକ୍ଟ ନା ଭାର୍ଚୁଆଲ ଅବଜେକ୍ଟ, କେଉଁ ଅବଜେକ୍ଟକୁ ଦେଖିପାରିବା, ଅବଜେକ୍ଟ କେଉଁଟା ରିଏଲ ଅବଜେକ୍ଟ ତାକୁ ଦେଖିପାରିବା, କାରଣ ମିରର ସାମ୍ନାରେ ଅଛି। କେଉଁ ଇମେଜ୍କୁ ଦେଖିପାରିବା ଆମେ, ଭାର୍ଚୁଆଲ ଇମେଜ୍କୁ ଦେଖିପାରିବା, ରିଏଲକୁ ଦେଖିପାରିବା ନା, କ'ଣ ପାଇଁ, କାରଣ ଆମେ ମିରର ସାମ୍ନାରେ ଛିଡ଼ା ହେଇଛେ ନା। ତ ମିରର ସାମ୍ନାରେ ଛିଡ଼ା ହେଲେ କେଉଁ ଇମେଜ୍ଟା ଆସିବ, ଭାର୍ଚୁଆଲଟା, ରିଏଲ କେବେ ବି ଆସିବ ନାହିଁ। ତ ସେଥିପାଇଁ ମନେ ରଖିବ ରିଏଲ ଇମେଜ୍ କେବେ ବି ମିରର ଆସିବନି, ତୁମେ ମିରର ପଛପଟେ ଛିଡ଼ା ହେଇଛ ମିରର ସାମ୍ନାରେ କେମିତି ଇମେଜ୍ଟା ଆସିବ, ଆସିବନି କେବେ ବି। ସେଥିପାଇଁ ସେଇ ଇମେଜ୍ଟା କେବେ ବି ମିରର ଆସିବନି, ୟାକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆମକୁ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଦରକାର। ରିଏଲ ଇମେଜ୍ ଖାଲି ଆଖିରେ ଦେଖି ହେବ ନାହିଁ, ରିଏଲ ଇମେଜ୍କୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମୋତେ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଦରକାର। ସ୍କ୍ରିନ୍ ମାନେ କେମିତି, ଆମେ ଯେମିତି କ୍ୟାମେରା ମୋବାଇଲ, ହେଲା କି, ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଆମର କି ରିଏଲ ଇମେଜ୍ ତିଆରି କରୁଛୁ। ରିଏଲ ଇମେଜ୍ ମାନେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ ଯେ ଦେଖୁଛେ ମୋବାଇଲରେ, ତ ସେଇ ଜିନିଷଟା କ'ଣଟା, ଅବଜେକ୍ଟଟା ହେଉଛି ଭାର୍ଚୁଆଲ ଅବଜେକ୍ଟ, ସେଇଠି ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ଆମେ ତାକୁ ଇମାଜିନ୍ କରିକି ମୋବାଇଲ ଦେଉଛେ, ସେଇଟା ହେଲା ରିଏଲ ଇମେଜ୍। ତ ଭଗବାନ ଆମକୁ ଏମିତି ଆଖି ଦେଇଛନ୍ତି, ଆମେ କେବଳ ଭାର୍ଚୁଆଲ ଇମେଜ୍କୁ ଦେଖିପାରିବା। ତୁମେମାନେ ଯେ ମୋତେ ଦେଖୁଛ, ଲାଇଟ୍ଟା ମୋ ଦେହରେ ପଡ଼ିଲା, ପଡ଼ି ସାରିଲା ପରେ ତୁମ ଆଖିକୁ ଯାଉଛି, ତୁମ ଆଖିରେ ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ଟା ତିଆରି ହେଉଛି ସବା ଶେଷରେ ରେଟିନା ପଛପଟେ, ହେଲା କି,
ସେତେବେଳେ ତିଆରି ହେଉଛି କଣ ଇମେଜ୍ଟା ଭାର୍ଚୁଆଲି ଇମେଜ୍, ତାକୁ ହିଁ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ, ରିଏଲ୍କୁ ଦେଖିପାରିବ ନାହିଁ। ରିଏଲ୍କୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ କ'ଣ ଦରକାର? ସ୍କ୍ରିନ୍, ପ୍ରୋଜେକ୍ଟର, ମୋବାଇଲ, ଏଇସବୁ ଲ୍ୟାପଟପ୍, ଏଇସବୁ ଜିନିଷ ଦରକାର। ସେଟା ହେଲା ରିଏଲିଟି, ହେଲା କି? ତ ସପୋଜ୍ ଧର ଆମେ ଧର ଆମେ ଧର ସିନେମା ହଲ୍ ଯାଇଛେ, ଗୋଟେ ସିନେମା ଦେଖୁଛେ ଆମେ, ଧର ସେଠି ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଶାହରୁଖ ଖାନ ଡ୍ୟାନ୍ସ ମାରୁଛି, ହେଲା କି? ତ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେଇ ସିନେମା ହଲ୍ରେ ଆମେ ପର୍ଦ୍ଦା ଦେଖୁଛେ, ସେଠି ଶାହରୁଖ ଖାନ ଅଛି କି? ସେଇଠି ଶାହରୁଖ ଖାନ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ସେଇଟାରେ। ତ ସେଠି କ'ଣ ହେଉଛି? ପ୍ରୋଜେକ୍ଟରରୁ ଲାଇଟ୍ ଆସିକିନା ପଡ଼ୁଛି ପର୍ଦ୍ଦାରେ। ତ ସେଇଠି ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ଟା ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଶାହରୁଖ ଖାନର, ସେଇଟା କ'ଣଟା ଆସିଲା? ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍। ଅବଜେକ୍ଟଟା କି? ସେଇଟା ଭାର୍ଚୁଆଲ୍, ସେ ନାହିଁ ସେଠି, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍, ବୁଝିହେଲା। ଏବେ ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍କୁ ଦେଖି ହେବ ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ, ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଇମେଜ୍କୁ ଖାଲି ଆଖିରେ ଦେଖି ହେବ। ତ ୱାର୍ଲଡ଼ରେ ତୁମେ ଯାହା ଦେଖୁଛ ସବୁ କିଛି ଅଲଗା, ଟିକେ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଖାଲି ଆଖିରେ, ସେ କ'ଣ ଗାଏ? ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଇମେଜ୍ ନା ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍ ଦେଖୁଛେ? ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଇମେଜ୍, ହେଲା କି? ତ ଆମେ ଯାହା ବି ଦେଖୁଛେ ସବୁ ଗାଉଛି ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଇମେଜ୍, ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍ ଆମେ ଦେଖୁନା, ହେଲା କି? ଆଉ ଦେଖ ମୁଁ ସେଇଟାକୁ କହିଦେଉଛି, ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ଟା ଆମେ ଆମକୁ ଦେଖାଯାଉନି ବେଳେବେଳେ, ଦେଖିବ ଯେ ଆମର ଯେ ଭୂତ ପ୍ରେତ ସ୍ପିରିଟ୍ ସବୁ କଥା କୁହନ୍ତି, ସ୍ପିରିଟ୍ କଥା, ବେଳେବେଳେ ଆମେ ଯାଉଛେ ରାସ୍ତାରେ ସାଉଣ୍ଡ ଶୁଣୁଛେ, ହଠାତ୍ ସାଉଣ୍ଡ ଶୁଣିଦେଲେ ଭାବିଲେ ଭୂତ ଅଛି, ଆମକୁ ଦେଖାଯାଉନି। କିନ୍ତୁ ରିଏଲିଟିରେ ଯଦି ଆମେ କହିବା ସେଇ କେସ୍ରେ ଯେ ଆମକୁ ଦେଖାଯାଉନି ମାନେ ସେ ଜିନିଷଟା ଅଛି ନା ନାହିଁ, ସେଇଟା ଆମେ ଯେଉଁ କହୁଛେ ଭୂତ ସ୍ପିରିଟ୍ ସବୁ ଧର ଆମେ ଯାଉଛେ ରାସ୍ତାରେ, ହଠାତ୍ ସାଉଣ୍ଡଟା ଶୁଣିଲେ କିନ୍ତୁ ଆମକୁ ଦେଖାଗଲା, ଆମେ ଭାବିଲେ କି ସେଇଟା ଭୂତଟା ସରିଯିବ, ଆତ୍ମା ଥିବ ଗୋଟେ? ଆକ୍ଚୁଆଲି କ'ଣ ହେଉଛି, ସେ ଭୂତ ପ୍ରେତକୁ ଆମେ ଦେଖିପାରୁନୁ, କ'ଣ ପାଇଁ? ଭୂତ ପ୍ରେତର ଇମେଜ୍ଟା ହେଉଛି କି? ସେଇଟା ରିଏଲ୍ଟା କଥା ଲାଗିଲା, ତାକୁ ଦେଖିହେବ କେଉଁଠି ଦେଖିହେବ? ଯଦି ତୁମେ କ୍ୟାମେରା ଲଗେଇବା, ଯଦି କ୍ୟାମେରାରେ ତୁମେ ପିଲାମାନେ ଦେଖୁଛ, ଯଦି ଆମେ ଯଦି ଏଇ ରୁମ୍ରେ ଧର କିଛି ଧର ସାଉଣ୍ଡ ହେଉଥିବ, ଭୂତ ପ୍ରେତ ଥିବ, ସାଉଣ୍ଡ ହେଉଛି, ଫିଲିଂ ହେଉଛି ମୋତେ, ତୁମେ ଦେଖିବ ରୁମ୍ରେ କ୍ୟାମେରା ଲଗେଇଦେବ, ଠିକ୍ ଅଛି, ଫିଲ୍ମ ଫିଲ୍ମଟା ଦେଖିଦେବ ଯଦି, ନା କ୍ୟାମେରାଟାରେ ଅଲ୍ଟ୍ରା ଭାୟୋଲେଟ୍ ରେ ପାସ୍ କରେ, ଅଲ୍ଟ୍ରା ଭାୟୋଲେଟ୍ ରେ ପୁରା ପୁରା କ୍ଲିୟର ପିକ୍ଚର ଆସିଯିବ ସ୍ପିରିଟ୍ର। ସେଥିପାଇଁ ଯଦି କିଛି ଡାଉଟ୍ ଲାଗେ, ଲୋକମାନେ କ'ଣ କରନ୍ତି? ରୁମ୍ରେ କ୍ୟାମେରା ଲଗେଇ ଦିଅନ୍ତି, ଟିକେ ଦେଖନ୍ତି ଭଲସେ ସେଟା ଭୂତ ଅଛି ନା ନାହିଁ, ପୁରା ପିକ୍ଚର୍ଟା ଭୂତଟା କ୍ୟାମେରା ଆସିବ, କେନେ ଭୂତଟା ରିଏଲ୍ ଅବଜେକ୍ଟ ନା ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଅବଜେକ୍ଟଟା, ଭୂତଟା କି ଅବଜେକ୍ଟଟା ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ସେ ନାହିଁ ଆକ୍ଚୁଆଲ୍, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ତାର କି ବେଷ୍ଟ ଆସିବ, ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍ ଆସିବ। ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଯଦି ଅବଜେକ୍ଟ ତା ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍ ଆସିବ, ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍ ତ ଦେଖିପାରିବନି, ତୁମେ ଦେଖିପାରିବନି, କାରଣ ତୁମକୁ ଭଗବାନ କି ଦେଇନାହାନ୍ତି, ଭଗବାନ ଯଦି ଦେଇନାହାନ୍ତି ତାକୁ ଦେଖିବା କେମିତି? ଆମେ କ୍ୟାମେରା ଦେଖିବା, ରୁମ୍ରେ କ୍ୟାମେରା ଲଗେଇଦେଲେ ଦେଖିପାରିବା, ବୁଝିଲା? ତ ଏମିତି ଆକି କେବଳ ଜଣଙ୍କୁ ମିଳିଛି, ହେଲା କି? ସେଇଟା ହେଉଛି ପେଚା, ପେଚା ଦେଖିବ ଦିନବେଳେ ଦେଖିପାରେନି, ରାତିରେ ଦେଖିପାରେ, ତାକୁ ହିଁ ମିଳିଛି, ଆମକୁ ମିଳି ନାହିଁ ସେଇଟା, ହେଲା କି? ତ ଏମିତି କେତେ ରହିଛି ଯେ ଅବଜେକ୍ଟ ଆମେ ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଅବଜେକ୍ଟ ଯେଉଁଟା ସତରେ ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ଆମେ ତାକୁ ଫିଲ୍ କରିପାରୁଛେ, ତାକୁ ଆମେ ଦେଖିପାରୁନି, କ'ଣ ପାଇଁ? ସେମାନେ ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍ ତିଆରି କରୁ। ତୁମେ ଦେଖିବ ବେଳେବେଳେ ବି ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଗୋଟେ ପିଲାକୁ ଦେଖାହେଉଥିବ, ଆମକୁ ମାନେ ଗୋଟେ ପିଲାକୁ ଦେଖାହେଉଥିବ, ଆଉ ଗୋଟେ ପିଲାକୁ ଦେଖା ଜଣାଉଥିବ, ତା ମାନେ ସେଠି ଫର୍ମେସନ୍ ହେଉଛି କ'ଣଟା? ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍, ହେଲା କି? ସେଥିପାଇଁ ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଇମେଜ୍ ରିଏଲ୍ ଅବଜେକ୍ଟ ପାଇଁ ତିଆରି ହେବ, ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍ ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଅବଜେକ୍ଟ ପାଇଁ ତିଆରି ହେବ, ହେଲା କି? ତାକୁ ସମସ୍ତେ ଡାଇଗ୍ରାମକୁ ଲେଖିଦିଅ, ତାପରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇମେଜେସ୍, ହେଲା କି? ଏଇଟା ହେଲା ରିଏଲ୍ ଅବଜେକ୍ଟ, ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଇମେଜ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ଆସିଲା ରିଏଲ୍ ଇମେଜ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ଭାର୍ଚୁଆଲ୍ ଅବଜେକ୍ଟ। ଏଇଟା ଦେଖିବା ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇମେଜ୍ କେମିତି ଫର୍ମେସନ୍ ହେଉଛି, ଏ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇମେଜ୍ ଫର୍ମେସନ୍ଟା କଥା କହିଦେଉଛି। ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇମେଜ୍ ଫର୍ମେସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଏଇ ଜିନିଷ ପାଇଁ, ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇମେଜ୍ ଫର୍ମେସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମ କଥାଟା ହେଉଛି, ଏଠି ଆମକୁ ଦୁଇଟା ମିରର ଦରକାର, ହେଲା କି? ଦୁଇଟା ମିରର ଖାଇଛି, ଗୋଟେ ଏମ୍ ୱାନ୍ ଆଉ ଗୋଟେ କେତେ ଲେଖାଇଛି ଏମ୍ ଟୁ, ତାଙ୍କ ଭିତରେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ କେତେ ଅଛି? ଥିଟା। ଏଇ ଦୁଇଟା ମିରର ଯେ ଥିଟା ଆଙ୍ଗେଲ୍ ଯଦି ଥିବେ, ତାଙ୍କ ଭିତରେ ଆମେ ଗଣିବା କେତେଟା ଇମେଜ୍ ତିଆରି ହେବ ଯଦି ଏଇ ଅବଜେକ୍ଟଟା ୟାଙ୍କ ଭିତରେ ଥିବ, ହେଲା? ଏ ଅବଜେକ୍ଟଟା ୟାଙ୍କ ଭିତରେ ଅଛି, ଆଉ ଦୁଇଟା ମିରର ଭିତରେ ଆଙ୍ଗେଲ୍ କେତେ ଅଛି? ଥିଟା। ତାହେଲେ କାଲକୁଲେସନ୍ କରିବା ଆମେ ଏଇନା ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇମେଜେସ୍ କେତେଟା ଆସିବ। ତୁମମାନେ ପ୍ରାୟ କମନ୍ ଜିନିଷ ଯଦି ଦେଖିଥିବ ସେଠି ସବୁ ଏଇ ସେଲୁନ୍ରେ କି ପାର୍ଲର୍ରେ, ହେଲା କି? ଦେଖିବ ସେଠି ମିରର ଲାଗିଥାଏ, ତୁମର ସାମ୍ନାରେ ଗୋଟେ ମିରର ଥିବ, ପଛପଟେ ଗୋଟେ ମିରର ଥାଏ, ସେଲୁନ୍ଟା ଦେଖିଥିବ। ତ ସେଠି କ'ଣ ହେଉଛି ମାନେ ସାମ୍ନାରେ ଗୋଟେ ପଛପଟେ ମିରର ଥାଏ, ଯାହାଫଳରେ ପ୍ରଥମ ମୋ ଚେହେରା ଦେଖାଯିବ, ତାପରେ ମୋ ପଛରେ ଦେଖାଯିବ, ପୁଣି ଚେହେରା ଦେଖାଯିବ, ପୁଣି ପଛ ଦେଖାହେଉଥିବ, ଏମିତି କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସ୍ଲି ମୋତେ ଇମେଜ୍ ଦେଖାହେଉଥିବ। ତ ସେଟା କେତେବେଳେ ହେଉଛି? ସେଥିରେ ଦୁଇଟା ମିରର କି ତାଠୁ ବେଶୀ ଲାଗିଥିବ। ତ ସେଠି ଆମେ ଦେଖିବା ଯଦି ଅବଜେକ୍ଟଟା ଦୁଇଟା ମିରର ଭିତରେ ରଖି ଦିଆଯିବ, ତାହେଲେ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇମେଜେସ୍ କେମିତି ବାହାରିବ, ହେଲା କି?
तार कि फर्मूला अच्छी आज फर्मूलाटा को आम फलो करके चलवा तापर मुझे एग्जांपल माध्यम से बुझे देवी से फर्मूलाटा केमी करेक्ट होगा कि बर्तमान मुझे डायग्राम कर यहाँ दुटा मीर रखाई भितर एंगल थीटा ऑब्जेक्ट के ओ तो बर्तमान नंबर इमेज काढ़ फास्ट जिन हो कैलकुलेट 360 डिग्री बाय थीटा प्रथम स्टेप हूँ काढ़ कौन तुम्हें 360 डिग्री बाय थीटा यहाँ ही काढ़ तो 360 डिग्री बाय थीटा बाहरी सर नेक्स्ट स्टेप को जीवा बर्तमान आम एक नंबर जदि 360 डिग्री बाय थीटाटा इवेन नंबर आसीगला है कि इवेन आसीगला जदि से इवेन आसीजीव इवेन इंटीजर लिखी दूसरी इवेन इंटीजर नंबर आसीजीव ताले सही केस रे नंबर ऑफ इमेजेस एन इक्वल टू 360 डिग्री बाय थीटा माइनस वन जिते बेले 360 बाय थीटा तुम देखो इवेन आसीगला सेते बेले तुम नंबर ऑफ इमेजेस टा केमती काढ़ 360 बाय थीटा बाहरी दिव माइनस वन है कि इवेन दिले दुई नंबर 360 डिग्री बाय थीटा जदि से ओड आसला ओड ओड इंटीजर नंबर एंड द ऑब्जेक्ट बाइसेक्ट द मिरर बाइसेक्ट द मिरर माने किस ये बाइसेक्टिंग नॉन बाइसेक्टिंग माने ऑब्जेक्ट मिरर वन सागर जी एंगल कर मिरर टू सागर से एंगेल कर ये थीटा वन ये कैसे आसा थीटा टू जदि दुज का सारे से एंगेलटा सामान करसेक्टिंग जदि अलग अलग एंगेल कराए नन बैसेक्टिंग है कि मैंने बैसेक्ट करड आसला तेल से ही केस एन इक्वल टू 360 डिग्री बै थीटा माइनस वन 360 डिग्री बाय थीटा माइनस वन ओड बाय सेक्टिंग तापरे नेक्स्ट केस कौन तीन नंबर केस इफ 360 डिग्री बाय थीटा ओड नंबर आसीबो 360 बाय थीटा डा ओड नंबर आसीबो एंड द ऑब्जेक्ट नॉन बाय सेक्ट है कि नन बैसेक्ट मानने नन बैसेक्ट करूस तो एन इक्वल टू आस 360 डिग्री बाय थीटा है कि नन बैसेक्ट मानने किस कहगला जे एंगेल कौन करलग अलग करमान करते बैसेक्ट होटा आसला इवेन ओड रैसेक्ट ओड रन बैसेक्ट लास्ट केस आसूँ जदि 360 डिग्री बाय थीटाटा है कि जब फ्राक्शन पलै आस फ्राक्शन मान दशमिक संख्यार पलै आसला से एन इक्वल टू 360 डिग्री बाय थीटा एंड देन कन्वर्ट इनटू नियरेस्ट इंटीजर जदि से दशमिक संख्यार पलै आसला फ्राक्शन नंबर पलै आसबले आम कन्वर्ट करवा नियरेस्ट इंटीजर नियरेस्ट इंटीजर रे कन्वर्ट कर नियरेस्ट इंटीजर मैंने धर 2.8 आसला 2.9 आसला आम नियरेस्ट कैसे आसो तीन सेम कन्वर्ट कर इमेज सेमती आसे 2.4 2.5 सेम आसे 2.4 इमेज मैंने किस दुईटा गोटे फाड़े सेमती आसबन इमेज आसो तो पूरा आसपाई ये चार्टा है तरह कंडीशन तो सबुरे काढ़ा हो कौनटा ये 360 डिग्री बाय थीटा माइनस वन टा के कराब इवेन थे ओड बाइसेक्ट करते माइनस वन कराब खाली ऑड नॉन बाइसेक्ट थिले 360 डिग्री बाय थीटा आउ फ्रैक्शन रे आसीले आमे नियरेस्ट इंटीजर तो कथा लगे देखो आमको सब क्वेश्चन रे मिरर एंगल दिया हिथि थीटा 1 थीटा 2 दिया हि नथि जदि मिरर एंगल दिया हिथि तो देखो मु कहि दउछि जदि थीटा 1 थीटा 2 दिया हि नथि तमे ऑड रो कोटा पकेबा बाइसेक्टा पकेबा नॉन बाइसेक्टा पकेबा तो सेटि किछि कन्फ्यूज होबार नै जदि आमको केवल मिरर एंगल दिया हिछि तले इवेन पई एही फार्मूला ओड पाई पकेबो एही फार्मूला नॉन बाइसेक्ट हला कि जदि बाइसेक्टिंग हेइदिबो ताले से क्वेश्चन रे मेंशन करिदिबो जिउ जी नॉलेज करिवो नाही इवेन आसले फर्स्ट ओड आसले थर्ड फार्मूला हला।
आउ जेटा फ्रैक्शन आसले नियरेस्ट इंटीजर। तो बर्तमान देख ये सर कही दूसरी एग्जांपल कर दो आईडी देखिए दो मन को एग्जांपल गुटे एक नंबर क्वेश्चन सपोजर एटी दिया है 60 डिग्री मिरर 1 मिरर 2 मिरर 1 और 2 भीतर एंगल केते डिग्री आसु छै एटा रे 60 डिग्री जदी 60 डिग्री दिया है पचारी थिवो फाइंड आउट नंबर ऑफ इमेजेस हला कि सिंपल क्वेश्चन बहुत सिंपल नंबर ऑफ इमेजेस ता पचारी केते आबो तो नंबर ऑफ इमेजेस ता में काढिबा एठी केतना इमेज तैयारी पाइ अपडेट हो रही है अपडेट ऑल लिख देली ओटा अपडेट हो छै नंबर ऑफ इमेजेस काढिबा तो बता नंबर ऑफ इमेजेस काढिबा प्रथम स्टेप को हाला कोन काढिबा एठी हमें 360 डिग्री बाय केते आसीबो थीटा जदि 360 डिग्री बाय थीटा काढिबा तो थीटा के दिया है 60 ओके दो एठी तो 360 बाय केते आसीबो एटा 60 सॉल्व करले केते आसीबो एटा 6 6 ता कोन आसला इवन नंबर ना ओड नंबर ता इवन नंबर ता जदि इवन नंबर पळे आसीला तो कंडीशन को हागला n इक्वल टू 360 डिग्री बाय थीटा माइनस 1 तो एटा केते आसला 6 माइनस 1 तले केते आसला एठी बुझेला नंबर ऑफ इमेजेस एम सी काढ़ हालांकि सिंपल स्टेप आम खाली 360 डिग्री बाय थीटा कर भैलूटा पुट करवा हालांकि यापर मुझे तुमको प्रॉब्लम दूसरी 10टा समस्त खातर आगे खातर कर आगे टाइम नहीं कि यार मुझे गोटेटा एनसर कही है समस्त कर आगे प्रॉब्लम दूसरी केवल थीटा दूसरी तुम्हें साइड एनसर लिख समस्ते है तुम केवल थीटा दू तुम्हें तो कैलकुलेशन कर कैलकुलेशन कर सारापुर एनसर लिख थीटा इक्वल टू 360 डिग्री थीटा इक्वल टू 180 डिग्री थीटा इक्वल टू 120 डिग्री थीटा इक्वल टू 90 डिग्री थीटा इक्वल टू 72 डिग्री थीटा इक्वल टू 70 डिग्री थीटा इक्वल टू 45 डिग्री थीटा इक्वल टू 30 डिग्री थीटा इक्वल टू 0 डिग्री दसटा समस्ते ये दसटा प्रॉब्लम को समस्ते करो आगे खातारे जमती स्टेप बता गला ये बड़ा स्टेप फॉलो करी काढ़ी जाओ देखिए मुझे यार सॉल्यूशन कह देख पेडी जे प्रॉब्लम का दिया था तार एट एनसरटा कहीदे जे प्रथम दिखाई थीटाटा 360 डिग्री तो 360 डिग्री मान ये नंबर ऑफ इमेजेस आसो एन इक्वल टू आसान 360 डिग्री बाय थीटा 360 थीटा कले के आसो ये वन आसूस वन टा ओड नंबर से वन टा वन रहीपर आसूस एन इक्वल टू ये 360 डिग्री बाय 180 डिग्री 360 बाय 180 360 बाय 180 आसो टू टू गोटा इवेन नंबर आसला मैंने टू माइनस वन करवा एनसर के आसो वन 120 डिग्री 120 डिग्री मानने 360 बाय 120 आसो थ्री थ्री टा ओड नंबर मान थ्री रहा 360 बाय 90 360 बाय 90 कले के आसो फोर फोर टा इवेन नंबर माइनस वन करवा कत आसो थ्री 72 डिग्री 72 डिग्री हूँ एन इक्वल टू 360 बाय 72 कले 5 आसो 360 बाय 72 टा 5 5 आसला मैंने ऑड नंबर से रहा 360 बाय 70 करवा 360 बाय 70 कले आसो 5 पॉइंट 360 बाय 70 कले 5.1 आसो 5.1 टा आसीगला फ्रैक्शन नंबर नियरेस्ट इंटीजर के आसला 5 है तापर 360 बाय 45 360 बाय 45 टा सॉल्व करले एटा आसीबो केते एटा रे 8 8 आसीबो 8 रे इवन नंबर माइनस 1 करले आसीबो 7 तापर 30 डिग्री करिवा 360 बाय 30 करले आसीबो केते 12 12 टा ऑड इवन नंबर माइनस 1 आसीबो 11 लास्ट आसीबो 360 बाय 0 360 बाय 0 करले केते आसीबो एटा इनफिनिट तो जो दुईटा मिरर को हमें पारालाल रखी दबा ना पारालाल ये वाले पारालाल रखी दबा ताले नंबर इमेज कतरे आसुची इनफाइनाइट तो मैं देखिबो सैलून फैलून करे जे थाए कि टिल्टेड है कि थाए एंगल ले थाए यदि हमें स्ट्रेट रखी दबा आजकल तो स्ट्रेट रखी चंदी भी यदि पारालाल रखी दबा ताले इमेज हमको इनफाइनाइट रखा दी हालांकि
ବହୁତ ଲାର୍ଜ ନମ୍ବରରେ ତ ଏଇଟା ବାହାରିଲା ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇମେଜେସ୍ ଫର୍ମ କେମିତି ହେଉଛି କୁହାଗଲା ତାର ବେସିକ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ତ ପ୍ଲେନ୍ ମିରର୍ର ଆମେ ଆଜି ରୋଟେସନ୍ ପଢ଼ିଲେ ତାପରେ ପଢ଼ିଲେ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଇମେଜ୍ ଫର୍ମେସନ୍ ତାପରେ ଲେଖ ଲାଷ୍ଟ ପାର୍ଟ ଆସୁଛି ପୋଜିସନ୍ ଆଣ୍ଡ ଭେଲୋସିଟି ଅଫ୍ ଇମେଜ୍ ପୋଜିସନ୍ ଆଣ୍ଡ ଭେଲୋସିଟି ଅଫ୍ ଇମେଜ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଏଇନା पोजिशन एंड वेलोसिटी ऑफ इमेज पोजिशन एंड वेलोसिटी ऑफ इमेज पोजिशन ऑफ वेलोसिटी गाड़ीबा कहार गाड़ीबा इमेज रो गाड़ीबा हला कि अच्छा देखो बर्तमान स्टार्ट करते रे एटा रहला प्लेन मिरर एटा रहला ऑब्जेक्ट हला ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠି ଅବଜେକ୍ଟ ଅଛି ଏଇଟା ଆସୁଛି ଗୋଟେ ଆମର ଅବଜେକ୍ଟ ରଖା ହେଇଛି ଇଏ ସପୋଜ ଧର ଏଇଠୁ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଅଛି ଏକ୍ସ ଏକ୍ସିସ୍ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଏଇ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସଟାକୁ ମୁଁ ନାମ ଦେଉଛି ମିରର୍ ପାଖରୁ ଏକ୍ସ ଓ ଏନ୍ ହେଲା ତ ଏଇ କେସ୍ରେ ଅବଜେକ୍ଟଟା ମିରର୍ ପାଖରୁ ଯେଉଁ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ରଖା ହେଇଛି ଏକ୍ସ ଓ ଏମ୍ ମାନେ ଏକ୍ସ ମାନେ ହେଉଛି ଆମର ଏକ୍ସ ଆକ୍ସିସ୍ ଆସୁଛି ଏଇଟା ଓ ଏମ୍ ମାନେ ହେଉଛି ଅବଜେକ୍ଟ ୱିଥ୍ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଟୁ ଯେଉଁଟା ଆସିଲା ମିରର୍ ସିମିଲାରଲି ଦେଖ ଏଇଠି ଯଦି ଅବଜେକ୍ଟଟା ମିରର୍ ଏପଟେ ଅଛି ତ ଇମେଜ୍ଟା କେଉଁଠି ତିଆରି ହେବ ଅଡିଓରେ କୁହାଗଲା ଇମେଜ୍ଟା ଆସିବ ମିରର୍ର ପଛପଟେ ଏଇଟା ଆସିଲା ଇମେଜ୍ ଆଇ ହେଲା ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅବଜେକ୍ଟଟା ମିରର୍ ପାଖରୁ ଯେତିକି ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଥିବ ଇମେଜ୍ଟା ବି ମିରର୍ ପାଖରୁ ସେତିକି ଡିଷ୍ଟାନ୍ସରେ ଥିବ ବୁଝିହେଉଛି କଥାଟା ଯେତିକି ଡିଷ୍ଟାନ୍ସରେ ଆମେ ମିରର୍ ସାମ୍ନାରେ ଛିଡ଼ା ହେବା ମୋର ମିରର୍ଟା ସାମ୍ନାରେ ଅଛି ମୁଁ ଛିଡ଼ା ହେଇଛି ମିରର୍ ପାଖରୁ ମୁଁ ଯେତିକି ଦୂରରେ ଅଛି ଇମେଜ୍ଟା ବି ମିରର୍ ପାଖରୁ ପଛପଟେ ସେତିକି ଦୂରରେ ଥିବ ଜଣାପଡ଼ିଯାଉଛି ଏଇଟା କାହିଁକି ମୁଁ ଯଦି ଚାଲି ଚାଲି ମିରର୍ ପାଖକୁ ଯିବି ଇମେଜ୍ଟା ବି ଦେଖିବ ମିରର୍ ପାଖକୁ ଆସିବ ଯିଏକି ମୁଣ୍ଡଟା କୁଟିବି ମିରର୍ରେ ଇମେଜ୍ ବି ମୁଣ୍ଡ କୁଟିବ ପୁରା ଏକ୍ୱାଲି ହେଉଥିବ କାମଟା ତ ସେଥିପାଇଁ ଅବଜେକ୍ଟ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଫ୍ରମ୍ ମିରର୍ ଇମେଜ୍ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଫ୍ରମ୍ ମିରର୍ ସବୁବେଳେ କ'ଣ ଆସିବ ସେମ୍ ଦ୍ୱିତୀୟ କଥା ଅବଜେକ୍ଟର ହାଇଟ୍ ଥିବ ହାଇଟ୍ ଆମେ ସେଇଟା ହେଉଛି ହାଇଟ୍ ଅଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ହାଇଟ୍ଟା ସମ୍ପର୍କରେ ଏଇଟା ୱାଇ ଏଇଟା ୱାଇ ଆକ୍ସିସ୍ ନାମ ଦେଲି ୱାଇ ଆଇ ସରି ୱାଇ ଓ ଏନ୍ ମାନେ ଅବଜେକ୍ଟର ହାଇଟ୍ ନିଆଗଲା ୱିଥ୍ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଟୁ ମିରର୍ ତାପରେ ଇମେଜ୍ର ବି ହାଇଟ୍ ଆସିବ ଏଇଟା କେତେ ଆସିଲା ୱାଇ ଆଇ ଏନ୍ ବୁଝିଗଲା ଆଉ ଏଇ ଦୁଇଟା ହାଇଟ୍ ସବୁବେଳେ କ'ଣ ଆସିବ ସେମ୍ ନା ଡିଫରେଣ୍ଟ ଆସିବ ସେମ୍ ଆସିବ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଏଇଟାରେ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ କେସ୍ ଜଣାପଡ଼ିଲା ଅବଜେକ୍ଟଟା ମିରର୍ ପାଖରୁ ଯେତିକି ଦୂରରେ ଥିବ ଇମେଜ୍ ବି ସେତିକି ଦୂରରେ ଥିବ ୱାଇ ହେଉଛି ହାଇଟ୍ଟା ହାଇଟ୍ଟା ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର କ'ଣ ଆସିବ ସେମ୍ ଆସିବ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ୟାକୁ ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଲେଖିବାକୁ ଦେଖ ସମସ୍ତେ ମିରର୍ର ମିଡିଲ୍ ପଏଣ୍ଟଟାକୁ ଆମେ ଧରିବା ତାକୁ ଓରିଜିନ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ସବୁଠୁ ସେଇ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥାଟା ମୁଁ ଏଇନେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛି ଦେଖ ସମସ୍ତେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ପୋଜିସନ୍ ଭେଲୋସିଟି ଏଇସବୁ ମେଜରମେଣ୍ଟ କରିବା ସବୁଠୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା ମନେ ରଖିଥିବ ସମସ୍ତେ ଯେ ୟୁଜ୍ ପ୍ରପର୍ ସାଇନ୍ କନଭେନସନ୍ ସାଇନ୍ କନଭେନସନ୍ଟାକୁ ପ୍ରପର୍ଲି ୟୁଜ୍ କରିବ ହେଲା କି ବିନା ସାଇନ୍ କନଭେନସନ୍ରେ କେବେ ବି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ସଲ୍ଭ କରିବ ନାହିଁ କାରଣ ଆଜିଠୁ ଏଇନା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଯଦି ଆମେ ମିରର୍ ଯେକୌଣସି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କରିବା ପ୍ରପର୍ଲି ସାଇନ୍ କନଭେନସନ୍ ୟୁଜ୍ କରିବ ବିନା ସାଇନ୍ କନଭେନସନ୍ କରିବ ସାଇନ୍ କନଭେନସନ୍ ମାନେ ଏକ୍ସ ଆକ୍ସିସ୍ ୱାଇ ଆକ୍ସିସ୍ ଯେଉଁ ଆସୁଛି ଆମର ଯେ ନିଆ ହେଉଛି ଏଇଟା ହେଲା ଏକ୍ସ ଏଇଟା ହେଲା ଏକ୍ସ ଡେସ୍ ଏଇଟା ହେଲା ୱାଇ ଏଇଟା ହେଲା ୱାଇ ଡେସ୍ ଏଇଟା ପ୍ଲସ୍ ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ୍ ମାଇନସ୍ ଏଇ ସାଇନ୍ କନଭେନସନ୍ଟା ୟୁଜ୍ କରିବା ହେଲା କି ଦେଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ମିରର୍ର ଏଇ ପଏଣ୍ଟ କ'ଣ ଧରାଯାଇଛି ଓରିଜିନ୍ ଓରିଜିନ୍ ଯଦି ଧରିବା ଆମେ ଦେଖ ଏଇଠି ଓରିଜିନ୍ର ଇମେଜ୍ଟା ଆସୁଛି ଡାହାଣ ପଟେ ଏଇ ପ୍ଲସ୍ ଅବଜେକ୍ଟଟା ଦେଖ ଓରିଜିନ୍ ଆସୁଛି ବାଁ ପଟେ ମାନେ କିସ ହେଲା ମାଇନସ୍ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଲେଖିପାରିବି ଏଇ କେସ୍ରେ ଏକ୍ସ ଆଇ ଏମ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ଏକ୍ସ ଓ ଏମ୍ ଦେଖ ସମସ୍ତେ ବୁଝିପାରିଲେ ଏଇଟା ଏକ୍ସ ଆଇ ଏମ୍ଟା ତ ପ୍ଲସ୍ ଡାହାଣ ପଟେ ନା ଏକ୍ସ ଓ ଏମ୍ଟା କିସ ମାଇନସ୍ ବାଁ ପଟେ ଆସିଲା ସିମିଲାରଲି ୱାଇ ଓ ଏମ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୱାଇ ଆଇ ଏମ୍ ଇମେଜ୍ର ହାଇଟ୍ ଆଉ ଅବଜେକ୍ଟର ହାଇଟ୍ ଦୁଇଟା ସାରା କ'ଣ ଆସିବ ସେମ୍ ଆସିବ ସେମ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ଯେତିକି ହେଉଛି ସେଇ ସମାନ ହାଇଟ୍ରେ ଅଛନ୍ତି ଆଉ ଦ୍ୱିତୀୟ କଥା ପ୍ଲସ୍ କେବେ ଦୁଇଟା ସାରା ହେଲା ଇଏ ବି ଉପରକୁ ସେ ବି ଉପରକୁ ଓଲଟା ତ ହେଇଯିବନି ଆମେ ଛିଡ଼ା ହେଇଛେ ମୁଣ୍ଡ ତଳକୁ ଗୋଡ଼ ଉପରକୁ ହେଇଯିବନି ସମାନ ହିଁ ଦେଖାଯିବ ସେଥିପାଇଁ ହାଇଟ୍ଟା ପ୍ଲସ୍ରେ ଆସିଲା କିନ୍ତୁ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସଟା ଗୋଟେ ପ୍ଲସ୍ ଗୋଟେ କ'ଣ ମାଇନସ୍ ତ
तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मिरर रो जति की होबो इमेज डिस्टेंस भी सेति की होबो एटा को समस्त मन रखिबो तो एटा पाई गले हमें कोन एटा रे पोजीशन बुझिले हम से एटा नेक्स्ट पोजीशन पर स्टार्ट करिबा समस्त लिखि देखो भलो भाबरे पोजीशन परे हमें यार एउटा एग्जांपल देबा देखि वेलोसिटी स्टार्ट करिबा xim equal to minus xom yom equal to yim I माने image with respect to mirror om माने object with respect to mirror तो एटा पाई गले हमें object रो position सही गले हमें calculation करिया proper sign convention यूज करबो हला कि अच्छा बतन देखो यारडे position आसला परे बतन हमें velocity काढी बाय हला कि velocity काढी दबा कातरे velocity काढी सल्ला परे मु example दो स्टार्ट करबो अच्छा एटा x ता y ता कोन गाय एक्चुअली कौन आसला पोजिशन का के दूर से दर्शा पोजिशन मैंने के दूर अच्छे बर्तमान समस्त गोटे इलेवेन क्लास पढ़ थोड़ा फर्स्ट इयर पढ़ थोड़े वेलोसिटी फॉर्मूला होगी डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम पोजिशन बाय टाइम से तो गोटे इनस्टानियस वेलोसिटी पढ़ समस्त डीएस बाय के तो आम से ही करवा बर्तमान पोजिशन मिलगला पोजिशन को बर्तमान डेरिवेटिव करी बोथ साइड विथ रेस्पेक्ट टू टाइम तो डी बाय डी टी एटि भी डी बाय डी टी तो डी बाय डी टी करदे मैंने आमको कौन मिल जाए वेलोसिटी तो बर्तन बर्तन ये कौन कर देख ये बर्तन एक्स एक्सिस कौन कर डिफरेंशिएट विथ रेस्पेक्ट टू टाइम टाइम रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट है कि डिफरेंशिएट कर बर्तमान देख समस्ते एक्स आई एम इक्वल टू माइनस एक्स ओ एम डिफरेंशिएट करले बर्तमान डी एक्स d by dt of x i m minus d by dt of x o m अप्लाई डर बोतन इमेज को टाइम हिसाब रे डेरिवेटिव करला माने मते कोन मिलबो इडरे वेलोसिटी g i m इक्वल टू माइनस g o m तो कोना पड़ी गेलै इटी इमेज रो वेलोसिटी विथ रेस्पेक्ट टू मिरर जहां हबो ऑब्जेक्ट रो वेलोसिटी विथ रेस्पेक्ट टू मिरर सेही हबो सेम आसीला तो ऑब्जेक्ट रो वेलोसिटी मिरर संगे इमेज रो वेलोसिटी मिरर सेम समान हबो ताले ए केस रे गुटे आसुची प्लस गुटे कोन आसला माइनस ड्रॉप पर माने सो की पहला केनो जदी मु मिरर सम प्लेन मिरर अछि प्लेन मिरर सामने रे मु चली चली जीबी मु जदी एई पटे जाऊ थीबी इमेज ता मोर पटे आसीबो एई पटे आसीबो ऑपोजिट रे आसीबो आइ पटे होत एटा मु ए पटे गल्ले इमेज ता ए पटे आसीबो मु जत्ते पाखु पाखु जीबी इमेज ता सेते ए पटे पाखु को आसीबो तो दुई जन सारा पाख को जे आसुचंती पर कोन हेले अपोजिट डायरेक्शन हो अपोजिट हला माने गोटे प्लस हेले गोटे कोन हो माइनस एटा को एक्सिस रे आसला मोर एटा एक्स एक्सिस फर्स्ट एक्सिस रो समस्त एटा एक्स एक्सिस रे आसला एटा एक्स लिखि दउची एटा एक्स एक्सिस रे आसला तो वर्तमान देखो वीआईएम माने को आगला इमेज विथ रेस्पेक्ट टू मिरर तो इमेज विथ रेस्पेक्ट टू मिरर एटा रिलेटिव वेलोसिटी समस्त फेरे पड़ी दो 11 क्लास रे रिलेटिव वेलोसिटी फॉर्मूला पड़ी थो वी ए बी इक्वल टू वी ए माइनस वी बी तो सेमती इमेज विथ रेस्पेक्ट टू मिरर माने एटा हबो वी आई माइनस वी ए हला ओ एक्सिस रे आसला एटा एक्स एक्सिस रे बुझ हला कि सेमती माइनस हला बाहर वी ओ एम लिखि हमती वी ओ माइनस वी ए हला तो बतन मु कोन करथि देखो एटी नेक्स्ट स्टेप परे वी आई माइनस वी एम इक्वल टू माइनस वी ओ प्लस वी ए तुम तो बुझे माइनस गुणी देली तापर देख ये माइनस भि एम टा आर पट को ना किस होता प्लस हो तो फाइनाल बाहरी गला भि आई इक्वल टू टू भि एम माइनस भि ओ को एक्सीस आसला एक्स एक्स टू भि एम माइनस वेलोसिटी फॉर्मूला पाई गला में इमेज रो फाइनल वेलोसिटी आसला टू भि एम माइनस भि ओ देख पे कही दूसरे अथर भूल करनी एटा खाली इमेज रो वेलोसिटी विथ रेस्पेक्ट टू मिरर नुहे विथ रेस्पेक्ट टू मिरर केटा भि आई एम जदि मत पचार केवल इमेज रो वेलोसिटी तो मुझे यहाँ ही पकईबी जदि मत कह इमेज विथ रेस्पेक्ट टू मिरर तमाने भि आई एम है कि तो भि आई एम कौटा आई माइनस के मिरर वेलोसिटी इमेज वेलोसिटी जनरल केस आम जिते जाऊे मिरर टा गोटे जगह रेस्ट थाए मिरर तो रेस्ट थाए ना मिरर भी किसी वेलोसिटी मूव करुव
तबे मिरर जदि जाउथबो तबे सेही केस रे आमर वेलोसिटी इमेज रो वेलोसिटी अलग आइ जदि मिरर ते गुटे जगह रे रेस्ट रो छि तले आमर वेलोसिटी ओ इमेज रो वेलोसिटी कोन हिजबो समान हिजबो देखो कहि दु जेटा रे जदि मु मिरर ता को रेस्ट रि छि रेस्ट माने जदि तार वेलोसिटी केते हिजबो एटी जीरो जीरो हे गेले वी आई इक्वल केते हे गेला माइनस हिजबो समान हि गेला सेति भई रियल लाइफ रे हमकु वेलोसिटी दुटा समान लागे एटा बाहर करले कोइ सिस रो एक्स एक्सिस हला कि देखो सिमिलरली एटा एक्स वाला पर वाई टाइम काटू छी देखो हम सेटी वाई एक्सिस काटू छी मोडी वाई एक्सिस डिफरेंशिएट करू छी मु सिमिलर केस वाई ओ एम इक्वल टू वाई आई एम वर्तमान एई केस रे वाई को डेरिवेटिव करबी डेरिवेटिव करला माने डी बाय डीटी ऑफ वाई ओ एम इक्वल टू डी बाय डीटी ऑफ वाई आई एम डेरिवेटिव कल कते आसीबो एटा वी ओ एम इक्वल टू कते आसला वी आई एम एटा वाई एक्सिस बुझेला हमसे एटा वाई एक्सिस रासु जेटा डेरिवेटिव करा होची समान जिंस एटी केवल एक्स्ट्रा गुटे माइनस आसुतला एटी सेटा प्लस रे आसु तो बतम वी ओ एम को लिखि परबी वी ओ माइनस वी एम इक्वल टू इक्वेशन से लिखबी वी आई माइनस वी एम माइनस वी एम माइनस वी एम बहुत सारी कोन हे गला कैंसिल तो फाइनल आसला वी आई वाई इक्वल टू वी ओ वाई माने वाई एक्सिस रे वेलोसिटी देखो इमेज रो जहा अछि ऑब्जेक्ट रो इज सेम आसला देखि पाले समस्त एटा समान आसला अलगा हला नि मिरर जाउ कि छेड़ मिरर टा मोशन रे थाउ कि रेस्ट रे थाउ वेलोसिटी समान आसला कोन पे गुटे कॉमन जिस अप्लाई करबा एटी देखो एटी प्लस रे भी आसी छि मु जदि मिरर सामना को एपटे चली चली जीबी इमेज टा मोर अपोजिट रे आसी जदि मुझ मिरर सामने डिया मारि तो इमेजा भी कड़े जीव तलकू ना उपरकू जीव मुझे डिया मारि उपरको तो इमेजा भी कड़े जीव उपरकू ही डिया मार इमेजा केवी तलू आसो ना एमती प्रोब्लेम होती है जदि मुझको जाऊँ इमेज भी सब उपरकू जी सेम डायरेक्शन जाऊँ किसी चेंज है ना एक्स एक्सीस चेंजटा हो तो ये जान लें कौन देख मिररटा देख एक्चुअली वाई एक्सीस अच्छी समस्त ये मिररटा वाई एक्सीस अच्छी देखो वाई एक्सीस अच्छी मिररटा से वाई एक्सीस किसी चेंज है ना तो मैंने मिरर को जिते बड़े मुझे पारालाल जाऊँ पारालाल टू मिरर से कौन सी वेलोसिटी चेंज होना जिते बड़े मिरर को मुझे परपेंडिकुलर जाऊँ से देखो चेंज होती पारालाल टू मिरर वेलोसिटी अनचेंज परपेंडिकुलर टू मिरर वेलोसिटी चेंज है कि परपेंडिकुलर गले ही चेंज हो पारालाल गले किसी चेंज हो ना सेपाई यही केस पाई वेलोसिटी फॉर्मूला एक्स एक्सिस गोटे पाई वाई एक्सिस एटा पाई आम पोजिशन तो बर्तन आम दूर एक्जामपल करवा गोटे पोजिशन करवा आ गए वेलोसिटी करवा दे कि तुमको प्रोब्लेम देवी दसटा ट्राए कर तो समस्त या भल भाव लिखी दीच देखिए स्टार्ट कर प्रोब्लेम फॉर एग्जांपल एंड द मिरर अछि मिरर सेपरेशन दे छि 10 सेंटीमीटर एकी गुटे ऑब्जेक्ट रखाई छि डिस्टेंस होछि 2 सेंटीमीटर मिरर 1 मिरर 2 समस्त डायग्राम कते भलो भाबरे आके समस्त ओटल ऑब्जेक्ट दुटा मिरर भीतर रखाई छि मिरर सेपरेशन होछि 10 सेंटीमीटर ऑब्जेक्ट सेपरेशन होछि फर्स्ट मिरर पर 2 सेंटीमीटर बर्तमान देख ये क्वेश्चन कौन फाइंड आउट द फाइनल इमेज पोजिशन फाइंड आउट द फाइनल इमेज पोजिशन आफ्टर प्री रिफ्लेक्शन स्टार्टिंग फ्रॉम एम वन मत भल भाव लिखी दिखे को इमेज रे फाइनल पोजिशन पचार आफ्टर प्री रिफ्लेक्शन
তিনিটা রিফ্লেকশন পরে পচারিছি ফাইনাল ইমেজ পজিশন স্টার্টিং কোড হচ্ছে এম ওয়ান হল কি এম ওয়ান তো কোচ এটা এম ওয়ান এটা এম টু মানে রিফ্লেকশনটা এইটু স্টার্ট হবে বুঝি হলা এম ওয়ান পাখ স্টার্ট হবে দেখ বুঝে দেখছি এটা কোনো সহজ কোশ্চেন কিছু কষ্ট নুহে সেইটি আসে বাহিব কিছু ক্যালকুলেশন দরকার নেই আমি গোটে জিনিস জাঁলে যে অবজেক্টর পজিশন মিরর পাখ যেত থাকবে ইমেজর পজিশন বি সেত আসবে হল এটা আমি জাঁচি বর্তমান এইটু রিফ্লেকশন স্টার্ট হচ্ছে তো প্রথম ইমেজ কাঁপাই তৈরি হব এম ওয়ান পাই तो एम ओन पर जो इमेज हम ये केस रे देख भल भाव जदि एम ओन पर इमेज हम तेल ये जो दुई सेंटीमीटर अच्छी तो इमेजटा कौपटे आसो यार एम ओन रछपटे आसो से भी कैसे सेंटीमीटर हम तेल से भी कैसे हम तेल टू सेंटीमीटर हम बुझीगला समस्त कथा यहाँ फास्ट इमेज आस तो प्रथम रिफ्लेक्शन आम इमेजा पाई ये टू सेंटीमीटर ये भी कैसे आसला टू सेंटीमीटर बुझीगला कथाटा सेकेंड रिफ्लेक्शन करवा सेकेंड तो जोटा एक नंबर पर इमेज है सहीटा दुई नंबर पर ना ऑब्जेक्ट हम कौन क्या ये रिफ्लेक्शन हो सारापर ये कौपटे ये गला कौट स्ट्राइक कर मिरर टू रे स्ट्राइक कर पार्च तो मिरर टू रे स्ट्राइक कला जोटा यार रिफ्लेक्टेड रे थिला एम ओन सहीटा एम टू कौन है इनसीडेंट रे मैंने इनसीडेंट रेट आसी क्या पाखु एम ओन रिफ्लेक्टेड रे पाखु आसी रिफ्लेक्टेड रे माने कहाँ पाखु आसी आई वन पाखु आसी जोटा एक नंबर पर इमेज है दुई नंबर पर कौन हम ऑब्जेक्ट है तो बर्तमान देख एम टू पाखु ये केते दूर अच्छी ये टेन ये है टू के ट्वेल्व सेंटीमीटर तो ये जो ट्वेल्व सेंटीमीटर या पाखु अच्छी तो इमेज भी कौपटे आसो एम टू डाण पटे आसो से भी कैसे आसो ट्वेल्व आसो बर्तमान मैं कहूँ भेदी क्वेश्चन टाक देखुचे पटे ये आसला इमेज ये आसला आई टू आसला टेन सेंटीमीटर ट्वेल्व सेंटीमीटर है ये 12 ये भी कैसे आसला 12 सेकेंड सरला थार्ड थार्ड पुणी जो हम पुणी कौटी आस एम ओन आसवे जोटा एम टू पाई है इमेज से पुणी एम ओन कौन हम ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट है देख ये 12 ये है कैसे 10 तो कैसे आसला 22 ताले ये ताले फाइनल इमेजटा जो आस आई थ्री ये भी कैसे आस 20 मैंने पचारि आफ्टर थर्ड रिफ्लेक्शन पोजीशन कार पचार तीन टा रिफ्लेक्शन हो गला जेटा रिफ्लेक्शन से इमेज तैयारी हम तो तीन टा रिफ्लेक्शन तीन नंबर इमेज तैयारी है तो फाइनाल इमेज आसला एटा तो बर्तन ये केस पोजीशन लिखा फाइनाल इमेज पोजीशन लिखा 22 सेंटीमीटर फ्रम एम ओन देखिए समस्त 22 सेंटीमीटर आसला 22 सेंटीमीटर क्या एम ओन पाखु आ 32 सेंटीमीटर फ्रम एम टू है या पाखु 32 या पाखु कैसे आसला 22 बुझे समस्त यहाँ चल यहाँ बाहर कले आम इमेज पोजीशन से गोटे क्वेश्चन दौर समस्त ट्राए कर क्वेश्चन पोजीशन दौर गोटे पोजीशन र दि 14 सेंटीमीटर ऑब्जेक्टा ये अच्छी या पाखु 4 सेंटीमीटर एटा मिरर वन एटा मिरर टू फाइंड पोजीशन ऑफ इमेज आफ्टर 5 रिफ्लेक्शन स्टार्टिंग फ्रम एम ओन रु स्टार्ट मैंने एम ओन रु रिफ्लेक्शन स्टार्ट हम पचारि कौन आमको ये इमेज पोजिशन ट्राए कर समस्त को खाता लिखी निजे ट्राए कर तो देख पिला माने तुम सल्व कर यार आंसर टाइम समस्त मैच कर ये पचार पोजीशन पचार फाइव रिफ्लेक्शन पचार बर्तमान स्टार्टिंग का पाखु रोचे एम ओन पाखु तो यही केस रे 4 सेंटीमीटर है एम ओन पाखु तो फास्ट इमेज क्या आसो एम ओन आस प्रथम गारंटी दूसरी प्रथम इमेज के आसो आई ओन
ने फास्ट रिफ्लेक्शन कते आसीबो एटा 4 सेंटीमीटर जेटा आसला 4 सेंटीमीटर तापर सेकंड केस जोटा इमेज हला फास्ट पई सेकंड पई कोन ऑब्जेक्ट तले ये कते आसीबो 44 कते आसला 18 सेंटीमीटर अन एटा आसला आई2 आसला 18 सेंटीमीटर ओके छोटो कर देखौ छी 18 टा एक्चुअली बहुत बडो केना मो जागा नै बोल छोटो कर देखौ छी तो 18 सेंटीमीटर आसला तापर 18 पर जोटा इमेज हला पुनी आबे आसीबो 18 14 कते हला 32 32 हला माने आई3 पटे आसला 32 आसला तापर जोटा इमेज हला पुनी तापे ऑब्जेक्ट हबो 32 14 46 तले आई4 रे पटे आसला 46 आसला पुनी तापे ऑब्जेक्ट हबो पुनी m1 पई 46 और 14 मिसले कते आसला 60 तो फाइनल आसला एटा रे i5 इक्वल टू कते आसला रे 60 पाई गई पोजीशन मो एटा रे लिखि दउ छी फाइनल पोजीशन इमेज रो 60 सेंटीमीटर आसला फ्रॉम m1 74 सेंटीमीटर फ्रॉम m2 हला तो बुझियल समस्त एटा तो सेते फाइनल इमेज पोजीशन टा आमे एठू कैलकुलेशन करबा हला तो एमती कैलकुलेशन करा होची पोजीशन ऑफ इमेज तापर ने नेक्स्ट दिवा वेलोसिटी ऊपर प्रॉब्लम करिबा एग्जांपल करिया वेलोसिटी ऊपर तो वर्तमान वेलोसिटी ऊपर प्रॉब्लम वेलोसिटी रो फार्मूला दिया गला ई केस रे वी आई एम इक्वल टू माइनस वी ओ एम तको एक्सिस दिया गला एक्स एक्सिस रे y एक्सिस रे को आगला v i m इक्वल टू g o m y आसला तापर हम कैलकुलेट करले खाली वेलोसिटी जे कैलकुलेशन करिवा इमेज रो x एक्सिस रे कते आसीला 2 v m माइनस g o तदि y एक्सिस रे आसला v i y इक्वल टू g o एरा में फार्मूला गाउत रिवाइंड कर देली कंतु मटी मने पड़ी जीवो तापर ना प्रॉब्लम रा स्टार्ट कर गोटे काउंसिल प्रॉब्लम करवा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पड़ा गोटे है स्टार्ट करा यूटा मीर दी ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट एपटे जा 2 मीटर पर सेकेंड ऑब्जेक्ट एपटे जा 2 मीटर पर सेकेंड है कि ऑब्जेक्ट जा 2 मीटर पर सेकेंड क्या रेस्पेक्ट रे मीर रेस्पेक्ट है कि तो समस्ते लेख क्वेश्चन ऑब्जेक्ट moves with velocity 2 meter per second with respect to mirror find velocity of image एक नंबर रे होची विथ रेस्पेक्ट टू मिरर दुई नंबर रे होची विथ रेस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट विथ रेस्पेक्ट टू मिरर पचारी छी विथ रेस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट दुईटा बुझ हला कि तो ऑब्जेक्ट जाउ छी केतरे 2 मीटर पर सेकंड का रेस्पेक्ट रे जाउ छी मिरर ओतर पचारी छी इमेज वेलोसिटी विथ रेस्पेक्ट टू मिरर आ उटा विथ रेस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट अच्छा देखो बर्तन आम तो इमेज वेलोसिटी गाड़ीबा ये ट्रैवल करू देखा कौ एक्सिस ये कौन जाऊँगा एक्स एक्सिस तो एक्स एक्सिस फॉर्मूला पकेबा आम अच्छा तो ये आमको 2 मीटर पर सेकेंड आपको कौन टा दिखाई जी ओ एम ये दिखाई 2 मीटर पर सेकेंड तो देखिए मागिजी कौन एटारे वेलोसिटी ऑफ कार पचार इमेज विथ रेस्पेक्ट टू क्या सर पचार मिरर तो इमेज रो वेलोसिटी विथ रेस्पेक्ट टू मिरर एक्स एक्सिस रे एक्स लिखाई छि इथि वी आई एम इक्वल टू माइनस वी आई एम तो जदि इमेज पचारि छि तले मते आंसर टा मिलि गला वी आई एम इक्वल टू माइनस 2 मीटर पर सेकंड हला जदि हमकु पचारि थिबो क्वेश्चन रे वेलोसिटी जगह रे स्पीड पचारि थिबो स्पीड सत्ते बेले तुमे मैग्नीट्यूड टा नबो कहि दउ छि वेलोसिटी रे स्पीड पचारि थिबो स्पीड तले टा माइनस 2 टा प्लस 2 हो पर पे मैग्नीट्यूड हो हला कि अच्छा तापर सेकंड पचार छी कि सो विथ रेस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट अच्छा हमें जानले ये 2 रा सूची माने ये भी कतरा सूची 2 रा सूची समान असला तो इमेज विथ रेस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट देखो वर्तमान ऑब्जेक्ट विथ रेस्पेक्ट टू मिरर ओ एम
ইমেজ উইথ রেসপেক্ট টু মিরর আই এম মানে ইমেজ উইথ রেসপেক্ট টু অবজেক্ট আই ও এটা মু বুঝাই ই আই ও বুঝি হেলা ত ভি আই ও পচারছি আচ্ছা মানে ভি আই ও কু মু লেখি পারিবে এই কেস রে ভি আই মাইনাস ভি ও সেই হবো আচ্ছা ইমেজ তো বাহারিলা উইথ রেসপেক্ট টু মিরর যেটা আমি কাটিছিলে কত লেখা হয়েছে এটি মাইনাস টু ভি ও লেখা হয়েছে টু তাহলে আনসার কত আসিলা মাইনাস ফোর হেলা দেখিও সমস্ত ভালো কোশ্চেন এটা কাউন্সিলে প্রিভিয়াস কোশ্চেন দিয়েছি পড়িছিল দুই মার্কিয়া সেটি পড়িছিল ইমেজ ভেলোসিটি কাহার এসপেক্ট রে পচারিছি মিরর রে পচারিছি না অবজেক্ট রে পচারিছি যদি মিরর রে পচারিছিব টাইম ভ্যালু আসিব যদি উইথ রেসপেক্ট টু অবজেক্ট হয়ে গলা তাহলে সেটা কত টাইমস হয়ে গলা টু টাইম হলা কি তো সমস্ত তার তলে স্টার মার দেখি পয়েন্টটা লেখ ডাকুছি বর্তমান সমস্ত স্টার মার দেখি লেখ সমস্ত স্টার মার দেখি লেখ velocity of image with respect to object becomes two times velocity of object with respect to mirror যদি আমি ইমেজ উইথ রেসপেক্ট টু অবজেক্ট পচারিছি আড়া দরকার নেই কত টাইম হয়ে যাব টু টাইম হল কি বর্তমান আগে এক্সাম্পল খালি এমনি পচারুছি তুমি মানে এমনি মুহরে ক্যালকুলেসন করি কহিদ মতো আনসারটা ধর এটা মিরর অছি অবজেক্ট দিয়েছি ভি ও এম ইকুয়াল টু ফাইভ মিটার পার সেকেন্ড এই পটে যাচ্ছি তাহলে ইমেজ এপটে কত স্পিড আসুব এই কেস্রে কত স্পিড আস ইমেজটা তাহলে জনাপড়ছে মাইনাস ফাইভ মিটার পার সেকেন্ড মানে ভি আই এম জনাপড়ছে কত আসলা মাইনাস ফাইভ কাই পচার যদি মতো পচারিব এই কেস্রে ভি আই ও পচারিব ইমেজ উইথ রেসপেক্ট টু অবজেক্ট তাহলে কত হয়ে যাবে আনসারটা ভি আই ও কত হব এটা ইমেজ উইথ রেসপেক্ট টু অবজেক্ট কুহগলা ইমেজ উইথ রেসপেক্ট টু অবজেক্ট পচারি সে কত টাইমস ইউজি মানে যেত তার কত টাইমস ইউজি টু টাইম টু টাইমস হলে কত হয়ে মাইনাস টেন মাইনাস কম পাই আসলে ডু টু নেগেটিভ সাইন এপটে আসুচি হ্যাঁ সেইপা এটা টেন বাজবে তো ইয়ে তার কত টাইমস ইউজি টু টাইম মনে রাখি সমস্ত এটা ইমেজ কাহা রেসপেক্ট রে পচারিছি ভালো ভাবে কোশ্চেন দেখিব দেখি সলভ করিব তারপরে এনে যা আমি মিরর কু ভেলোসিটি দেওয়া বর্তমান তারপর কেসকু যাচ্ছি অবজেক্ট যাচ্ছি এপটে ফোর মিটার পার সেকেন্ড মিরর এপটে আসুচি টু মিটার পার সেকেন্ড অবজেক্ট যাচ্ছি মিরর বি যাচ্ছি না মিরর যাচ্ছি মানে মিরর গোড়া তো না তাকে জন টেকিকি নেছি হল তো এই কেস্রে অবজেক্ট যাচ্ছি ফোর রে মিররটা আসুচি টু রে তো পচারিছি কোশ্চেন কোন এটার ইমেজর ভেলোসিটি কত হবে হল ইমেজর ভেলোসিটি তো বর্তমান এমানে ট্রাভেল করছেন কো এক্সিস রে মানে এক্স এক্সিস ট্রাভেল করছেন তো এক্স এক্সিস রে পচারিছি ইমেজ র ভেলোসিটি আর এটি মিরর বি ট্রাভেল করছে সবুড় বড় কথা লা এটা মিরর ট্রাভেল যদি করু মিরর ট্রাভেল কলা মানে ইমেজ ভেলোসিটি কাড়িবার ফর্মুলা দিয়া আইছে আপনি ভি আই এক্স ইকুয়াল টু টু ভি এম মাইনাস ভি ও এটা ফর্মুলাটা আমি বর্তমান এই প্রবলেম রে পুট করিবা বর্তমান দেখো মু সলভ করছি এটারে ভি আই ইকুয়াল টু টু ভি এম মাইনাস ভি ও দেখে ভ্যালুকে আমি পুট করে দেওয়া ভ্যালুকে পুট করে বাহার করে দেওয়া এটি ভি এম র ভ্যালুকে দিয়েছি টু ইয়ে কত আসলা এটি ফোর তাহলে পুট কলে কত আসুচি এটা ইয়ে পুট কলে কত আসব টু ইন্টু কত টু কত হল ফোর ফোর মাইনাস ফোর কত গেল কত গেল এটা কত হল টু ইন্টু টু কত আসুচি এটা ফোর ইয়ে কত আসলা ফোর তো বর্তমানে পুট কলে কত আসি যাব এটার জিরো আসি যাচ্ছি ইয়ে টু ইন্টু টু ফোর ফোর মাইনাস ফোর কত জিরো এটি ভুলটা স্টার্ট হল কোন ভুলটা যে বারম্বার কই আসুচি আমি সবুলে প্রবলেম কোন করা প্রপার সাইন কনভেনশন ইউজ করি বিনা সাইন কনভেনশনে প্রবলেম সলভ করা না তো যদি মু এটি দেখি ভেলোসিটি দেখো ইয়া ডিরেকশন কুয়াড়ে অছি ডাহাণকু প্লস ইয়ে দেখ মা কু অছি তো বলে মাইনাস সেইপাই টু ইন্টু মাইনাস টু মাইনাস ফোর বুঝিগলা
এটা কত হবে -4 -4 কত আসলো মাইনাস তো ইমেজ ভেলোসিটি এপটি যাচ্ছে 8 মিটার পার সেকেন্ড হলো মার্ক হচ্ছে মাইনাস হচ্ছে ঠিক আছে 8 মিটার পার সেকেন্ডে যাও বুঝে গেল যদি মু মু মিরর সামনে চলে চলে যাচ্ছে মিরর ভি মো সামনে কো চলে চলে আসুতব তাহলে ইমেজটা মো সামনে কো আসুছে কত 8 রে হলো তো এটা বললা ইমেজের ভেলোসিটি তো বর্তমান এটা इमेज रो वेलोसिटी एग्जांपल टा समझ लेके दियो तापर मु प्रॉब्लम दोची स्टार्ट करिवा एकरो टा समझ लेके दियो तो ए प्रॉब्लम टा समझ लेके साथिबो तापर मु स्टार्ट करची बतवन एग्जांपल दोची गुटे गुटे ए प्रॉब्लम टा सोला परे ना गुटे एग्जांपल दो मत पलियो एक नंबर क्वेश्चन एटा हला मिरर ऑब्जेक्ट 5 मीटर पर सेकंड जाउची ऑब्जेक्ट मिरर एपोटे आसुची 3 मीटर पर सेकंड इमेज रो वेलोसिटी गाडीबो ई नंबर इमेज रो वेलोसिटी गाडीबो केतरे आसुची ई नंबर ऑब्जेक्ट जाउची एपोटे 4 मीटर पर सेकंड मिरर एपोटे जाउची 2 मीटर पर सेकंड इमेज रो वेलोसिटी गाडीबो ऑब्जेक्ट जाऊँ चाहिए पटे 3 मीटर पर सेकेंड मिरर पटे जाऊँ ची 5 मीटर पर सेकेंड उत्तर इची मेट्रो वेलोसिटी एक नंबर दो नंबर तीन नंबर क्वेश्चन लिखो समस्या शीघ्र चार नंबर क्वेश्चन ऑब्जेक्ट एपटे जाउची 10 मीटर पर सेकंड एंगल होउची 60 डिग्री मिरर एपटे आसुची 4 मीटर पर सेकंड पचारी की इमेज रो वेलोसिटी पांच नंबर क्वेश्चन ऑब्जेक्ट ए पटे जाउची मिरर ए पटे जाउची मिरर जाउची 10 रूट 2 मीटर पर सेकंड एंगल होची 45 डिग्री ऑब्जेक्ट जाउची 8 मीटर पर सेकंड एंगल होची 60 डिग्री परि की इमेज रो हेलो तो पिला माने आकु स्क्रीन पॉज करी समस्त निजे ट्राई करी थिबो তাহলে বর্তমান যার সলিউশন বর্তমান মু কহুছি ওতে ম্যাচ করিব নিজে সমস্ত প্রবলেমকে ট্রাই করো আগে নিজে স্ক্রিনটাকে পজ করি কিনা তারপরে ইয়ার সলিউশন দেখিব তাহলে ভালো হবে এটা তো দেখো ইয়ার সলিউশন করে স্টার্ট করুছি এক নম্বর কোশ্চেন এক নম্বর যে কোশ্চেনটা আমাকে দিয়া হইছি পচারিছি ভেলোসিটি অফ ইমেজ পচারিছি ফর্মুলা তো গটে দিয়া গলা ভি আই ইকুয়াল টু 2 ভি এম মাইনাস ভি ও এটা আমাকে দিয়া গলা ফর্মুলা তো তাকে হি বেস করি আমি করিবা तो फर्स्ट कंडीशन देखो जी देखो लिख दीजिए आंसर है कि vi इक्वल टू 2 vm 2 vm के दैट 3 3 टा माइनस ना प्लस होगा माइनस तो असला -3 -5 तो असला का दैट आंसर टा -6 -5 -11 मीटर पर सेकंड तो जना पड़ला कि इमेज एपोटे जाउची 11 मीटर पर सेकंड तो एटा असला 11 मीटर पर सेकंड फर्स्ट आसीला इमेज रो वेलोसिटी 11 मीटर पर सेकंड पटे गला 11 हला सेकंड क्वेश्चन देखो सेकंड टा समदी पके भी vi इक्वल टू 2 vm 2 vm हला 2 इनटू एटा प्लस 2 ना माइनस 2 देखा जाउची त प्लस 2 होबो तबरे एटा भी किसो होबो प्लस माने एटा माइनस 4 होइला तो 4 माइनस 4 कते गेला 0 तो जो बड इंटरेस्टिंग फैक्ट आसीला इमेज वेलोसिटी 0 आसी गेला तोले हम देखिबो तो एटा इंटरेस्टिंग जोडा इमेज वेलोसिटी 0 मिरर जाउची ऑब्जेक्ट भी जाउची इमेज से छेड़ाई लगी माने तो मिरर सामने चालू छ इमेज से खेड़ी खेड़ाई ए देखियो फिल्म फिल्म का देखांती दुख सुना का देखांती तो खेड़ाई तो मिरर तारे सा खेड़ाई तो इमेज सा खेड़ी खेड़ाई तो से काम को तो सर केमिति सेटिंग करा जे ए भलिया सर कोन करंती मिरर टा को मूव करे था जोरा कि हमकू जणा पड़े यदि ऑब्जेक्ट रो वेलोसिटी टा मिरर वेलोसिटी रो ट्वाइस हे जीवो
सेम डायरेक्शन जाते इमेज से कौन लगे रेस्ट लगे आमको रेस्ट लगे रियलिटी से रेस्ट ना आमको से हिसाब से इमेज रेलोसी रेस्ट लगे है कि एमती करती देखो मैजिशियन मैंने भी यूज करती अप्टिक्स कंडीशन देखना से मैंने निजर इमेज मिरर इमेज तैयारी करना लगे एक्चुअली से लोकटे कम करूँ इमेज तरफ रेस्ट देखा मैंने से गोटे मैजिशियन गोटे ट्रिक देखा आम लगुच्छे से मैजिक कला से मैजिकटा कौन टाइप से यही फर्मूला पाइक मिरर सामने से गोटे थी से कम कर मिरर इमेजा रेस्ट थी जो मिरर सामने थी आमको लगुच मिरर पछपटे आ गए किए लोक अच्छी से मैंने जो फंक्शन कराते कौन कर निजर इमेज वेलोसिटी जीरो करना आउ गोटे लोक को से मिरर पछपटे कम करा जहाँ फल लोकटा भाव आम भावे से गोटे मैजिक ट्रिक कला रियलिटी रे इमेज वेलोसिटीटा कनसेप्ट सब जगह अप्लाई कर ताले एटा गोटे आसला सेकेंड इमेज वेलोसिटी जीरो थर्ड केसटा मुझे कहूँ तीन नंबर प्रॉब्लम टा तो ये भि आई इक्वल टू के आसो ये टू भि एम माइनस जीरो पुणि पकेबा ये टू इंटु के आसो ये माइनस फाइव माइनस आसला कि एपटे आउ ये माइनस ये भी किस हम माइनस थ्री माइनस थ्री कौन पाइल कि एपटे तो माइनस टेन प्लस थ्री माइनस सेवेन माइनस सेवेन मानते इमेज कड़े जाए सेवेन मीटर पर सेकेंड बुझे कि इंटा क्वेश्चन सब बुझीपाल ये चार नंबर केस को जीवा चार नंबर केस देखा यहाँ बर्तमान टेन मीटर पर सेकेंड जा सिक्सटी डिग्री बर्तन कथा लगे कि आम ये फर्मूलाटा पकाचे भि आई इक्वाल टू टू भि एम माइनस भि ओ यहाँ हूँ एक्स एक्सीस बर्तन ये एक्स रे जाऊना ये एक्स वाई प्लेन रे अच्छे से एक्स वाई प्लेन थे कौन करवा आम या कंपोनेंट करदे गोटे एक्स रे ना आ गए वाई रे ना तो सेमती आम काढ़ फर्मुला पकना तो अब प्रथम कंपोनेंट करदे यहाँ है गोटे एक्स यहाँ कौन आसला वाई है तो बर्तमान जहाँ सागर थीटा कर सब कस थीटा टेन कस सिक्सटी टेन सैन सिक्सटी आसगला टेन कस सिक्सटी केस सिक्सटी वन बै टू तेल के आसला फाइव सैन सिक्सटी के रुट थ्री बै टू तेला फाइव रुट है पाइना वेलोसिटी पाइल कंपेयर करना फाइव मीटर पर सेकेंड फाइव रुट थ्री मीटर पर सेकेंड तो बर्तमान ये काढ़ इमेज वेलोसिटी एक्स रे काढ़ टू भि एम माइनस भि ओ तो टू भि एम टा के सरी मिरर वेलोसिटी के दिखाई फोर गोटे के माइनस फोर माइनस भि ओ ओटा कहार ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के दिखाई फाइव तेल के सल्व कला एनसर आसो माइनस एट माइनस फाइव के आसला माइनस थर्टी एट आसला कौटे एक्स एक्सीस आसला बर्तमान जेहेतु ये अब्जेक्टा एमती जापट एक्स वाई प्लेन जाऊँच तो इमेज खाली एक्स आसबनी ना इमेज भी तो सेमती जीव तो बर्तमान यही केस रे हमें कैलकुलेट करवा इमेज वेलोसिटी वाई एक्सीस वाई एक्सीस काढ़ फर्मूला भी दिखाई आगे भि आई वाई इक्वल टू सब भि ओ ओटा कौ एक्सीस आसा वाई एक्सीस फर्मुला मुझे वाई एक्सीस तो वाई एक्सीस वेलोसिटी के फाइव रुट थ्री तेल ये भी के फाइव रुट थ्री तो एनसर आसीगला इमेज वेलोसिटी पाइल आम एक्स रोटे वाई रोटे देखो मुझे डायग्राम टा बर्तन करदे इमेज रक्सटा हो माइनस माइनस मानने एक्सटा एपटे आसला वाईटा हो प्लस प्लस मानने ऊपर टू गला नेटा कटे जाए देख समस्त यहाँ यहाँ है थर्टीन मीटर पर सेकेंड यहाँ फाइव रुट थ्री मीटर पर सेकेंड तो फाइनाल एनसर मुझे लिखी जो इमेज वेलोसिटीटा देख कम देखा माइनस थर्टीन आई कैप प्लस फाइव रुट थ्री जे कैपा हूँ एनसर जेहतु एक्स वाई प्लेन मुव कर ये भी एपटे ये भी एपटे गला मीर समय एपटे जीव इमेजा एमती आस भाया बुझल से एमती जा पैसा कर लास्ट पांच नंबर क्वेश्चन एट मीटर पर सेकेंड कंपाउंड करी सिक्सटी डिग्री तो सिक्सटी है मानने एट कस सिक्सटी एट कस डायरेक्ट पुट कर सिक्सटी के फोर है डायरेक्ट पुट कर एट कस सिक्सटी कस सिक्सटी वन बै टू कटिगला फोर यहाँ के फोर रुट थ्री क्या सैन सिक्सटी आसूस एट सैन सिक्सटी आसला फोर रुट थ्री मीटर पर सेकेंड
देखो ये मिरर भी जाऊँच देख एक्स वाई प्लेन तो मिरर भी कंपोनेंट करेंगे आम मत मिरर कंपोनेंट कले एपटे गोटे आसपटे गोटे आसो तार भी सेमती तो ये जो टेन रूट टू है ये 45 डिग्री तो यहाँ हम कॉस 45 यहाँ हम साइन 45 तो टेन रूट टू कॉस 45 कॉस 45 डिग्री होगी 1 बाय रूट टू तो रूट टू कौन होगा कैंसिल तेल ये आस 10 मीटर पर सेकेंड ये भी कैसे आस 10 मीटर पर सेकेंड कौन आस तुम से कंपोनेंट बुझिपाल तापर स्टार्ट कर इमेज वेलोसिटी पकेबा गोटे ना प्रथम ना कौटा वाई एक्स एक्सिस 2vm माइनस vo बर्तमान ये केस रे बर्तमान देखा 2vm माइनस vo तो vm टा केते आसु देखो ये vm टा vm टा मोर अछि माइनस 10 तापरे माइनस 4 अच्छी ऑब्जर्व वेलोसिटी एक्स एक्सिस रे ये अच्छी 10 तो माइनस 20 माइनस 24 मीटर पर सेकंड है गोटे गाड़ी भी वाई एक्सिस रे वाई एक्सिस तो सब कहला ऑब्जेक्ट संगे सामान हम ये मिरर र किसी कम ना तो सामान है मैंने ऑब्जेक्ट वाई के 4√3 से रहा 4√3 मीटर पर सेकेंड या कोई डायग्राम करदे भाईना माइनस 24 4√3 रपटे आसूसी माइनस 24 एपटे गला 4√3 नेटा एपटे आसला 24 एटा है 4√3 मीटर पर सेकेंड मीटर पर सेकेंड इमेज वेलोसिटी लिखुची फाइनाली माइनस 24 आई के प्लस 4√3 जेड देख ये जो जानपर थो जोटा देख मिरर एक्सीस को जी परपेंडिकुलर अच्छी देख तार डिरेक्शन टा चेंज कराई मिरर सब का वाई एक्सीस अच्छी ना तेरे देखो वाई एक्सीस ही डिरेक्शन का चेंज है ना ही एक्स एक्सीस डिरेक्शन का चेंज है क्या एक्स एक्सीस टा वाई को किस अच्छी परपेंडिकुलर तो जी परपेंडिकुलर से डायरेक्शन चेंज है जी पैरेलल देख तार डायरेक्शन चेंज है गोटे भी देखो चेंज है देखो ये वाई चेंज है एक्सटा क्यों देखो डिरेक्शन जना पड़ा ये जो परपेंडिकुलर टू मिरर तार डिरेक्शन चेंज हे जो पैरेलल चेंज हम है कि तो बर्तमान धर ये केस मुझे गोटे छोटिया गोटे क्वेश्चन पचार सर्ट क्वेश्चन टाइप सपोज धर मिररटा एम धर मिररटा बर्तमान एम दे मिररटा एम दे अच्छा बर्तन यही केस ऑब्जेक्टा एमती जाए यार इमेज डायग्राम टा तले करी इमेज अच्छा एटा ऑब्जेक्टा एटा मिररटा तो ऑब्जेक्ट रो इमेजटा एटा कोठी आसिबो मिरर रो पछपटे ना सामने आसिबो मिरर कोठी आसिबो पछपटे आसिबो एटा इमेज सब किस आसे मिरर रो पछपटे ऑब्जेक्टा ऊपर अछि मिरर तार पछपटे हला कि जदि यार पछपटे आसिबो मते कोह या डायरेक्शन कोडे होबा डाण को ना बाँ को ना ऊपर को ना तल को डिरेक्शन कौन हम देख यही केस ऑब्जेक्टा जा देखी पार्छ कौपटे कौ एक्सीस ऑब्जेक्ट देखा एक्स एक्सीस जा मिररटा कौ एक्सीस अच्छी एक्स एक्सीस अच्छी जदि मिरर एक्सीस को पैरेलल जीव तार डिरेक्शन के चेंज हम ना जो परपेंडिकुलर जीव तार डिरेक्शन चेंज हम तो देख से देख डायग्राम करूँ कौचि तो ये ऑब्जेक्टा मिरर एक्सीस को पैरेलल पैरेलल मैंने डिरेक्शन चेंज हेनी तो मैंने इमेजटा भी कमी जीव बुझीगला समस्त कथा बर्तमान तरह से ही केस कह ऑब्जेक्टा एना ऊपर को जाना कह इमेजा कड़े जीव तल को जीव कौन तल को गला क्या परपेंडिकुलर गला अपोजिट डिरेक्शन जोटा परपेंडिकुलर तार डिरेक्शन अपोजिट कर जोटा पैरेलल तार डिरेक्शन चेंज करना है कि धर आउ गोटे केस कहीदे मुझे जापरि इमेजटा केमती ड्र कर ऑब्जेक्ट एमती जाऊला ऑब्जेक्ट एमती जा बर्तमान आम कह इमेजटा कड़ी है तो ऑब्जेक्ट एपटे जाने ये एक्स वाई प्लेन जाना पड़ून कि पैरेलल कि परपेंडिकुलर से आम कौन करवा कंपोनेंट करवा कंपोनेंट शिखा गला पूर्व प्रोब्लेम जदि यार कंपोनेंट करी कौन कौन आसपटे आसो एक्स
এপরে কোন হবো y তো বর্তমান দেখি মতে কইব ইমেজ ডায়াগ্রাম ইয়ার ঠিক তলে মু করিবি ইমেজ আসিব এটা তো ইয়ার জনা পড়ুচি ও কম্পোনেন্ট চেঞ্জ হবো নি x টা চেঞ্জ হবো নাহি এবে x টা কোড়ে জিবো তালে এ সিধা পড়ে গলা চেঞ্জ কোটা হউচি এটা উপর কুয়ে কোড়ে গলা তো নেট টা কোড়ে জিবো তালে এইটা হলা ইমেজ রো ডিরেকশন এইটা হলা এইগা কম্পোনেন্ট কা আমি কর বুঝিয়া পাই করলে ইমেজ টা এমটি হবে তো অবজেক্ট টা এমিতি গলে ইমেজ টা এমটি যাবে মু কই দি পারি বড়া গেলা কিছু অসুবিধা নেই মু অবজেক্ট ডায়াগ্রাম জানলে ইমেজ রো মু আপে প্লট করে দেবি কেন মু গোটাই রুল শিখিছি কোনটা প্যারালাল টা চেঞ্জ হউ নাহি যেটা পারপেন্ডিকুলার ইয়ে চেঞ্জ হবে হলা কি লাস্ট কই দিও এটা হচ্ছে ধর অবজেক্ট টা এমটি আছে ऑब्जेक्ट एमटी आसुची तो वर्तमान ये ऑब्जेक्ट जदि एमटी आसुची मो एथि ड्रॉ करूची त मते कहिबो इमेज ता केत नंबर होबो 1 2 3 4 5 6 7 8 केते नंबर ता इमेज आसीबो नंबर ता कहियो 1 रु 8 नंबर दैची ऑब्जेक्ट एमटी जाउची तले इमेज रो डायरेक्शन ता केते नंबर आसीबो इथि देखि कहिला समस्या टिकेटा तो बर्तमान या को कौन करवा कंपोनेंट करवा कंपोनेंट कला मैंने यहाँ है वाई एट किस आसा एक्स है तो एक्सटा तो चेंज हम नहीं रहा वाईटा ऊपर को गला नेटा कटे जीव ते के नंबर आसला यहाँ एपटे आसा तो बर्तमान यही कैस फाइव वन थ्री लाइन आसपाई जमा पड़ा इमेजा यही लाइन में फलो कर तो बहुत प्रकार क्वेश्चन नहीं पार तुम्हें टी बेसिक कन्सेप्ट जानले निजे बुझीपरि तो एमती आम कैलकुलेशन करते इमेज वेलोसिटी तो पोजीशन वेलोसिटी और इमेज कंप्लीट है तो रिफ्लेक्शन रो प्लेन मिरर पार्टा पूरा पूरी कंप्लीट प्लेन मिरर पार्ट कंप्लीट है स्टार्ट कर स्पेरिकल मिरर तो देख ये नंबर ऑफ इमेजेस कथाटा जो मुझे सेटा खाली आउ दुई मिनिट मु एक्स्ट्रा एड करूँगी नंबर ऑफ इमेजेस रे इमेजेस हमें कही ना 360 डिग्री बाय थीटा पकाउले फर्मुलाटा कहीं माइनस वन करुले ओड इवेन नंबर ओड रे कहीं माइनस वन कराला से ही कारण टाइम कहीदे जेहतु तुम्हें बुझीपर है कि देख मु गोटे एक्जाम्पल बुझाऊँ यहाँ दुटा मिरर रहा एम वन एम टू यहाँ ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट रहा अच्छा आम जानले ये दुटा मिरर भितर के डिग्री अच्छे यार 90 डिग्री तो 90 डिग्री थी मैंने आम कैलकुलेट करते नंबर ऑफ इमेजेस 360 डिग्री बाय थीटा 360 डिग्री बाय 90 आसो यहाँ 4 तापर माइनस वन कराला के माइनस वन टाइम कौन करा है कि तो बर्तमान देख ये 90 डिग्री जी आसूला आम देखा ना इमेज फॉर्मेशन कमी हो डायग्राम कर डायग्राम उपर आईडिया आसीगला इन आम डायग्राम कर तो कह यहाँ ऑब्जेक्ट रहा एम टू पाई इमेजटा कौटी आसो एम टू पाई इमेजटा यही मिरर पर यही ऑब्जेक्ट इमेजटा कौटी आसो तार तले ना उपरे आसो कौटी आसो तले इमेज सब मिरर पछपटे मिरर पछ जाना केमती जो गार पक गार मान किस सिल्वरिंग सिल्वरिंग मान कौन टा जो मिररटा रहा काचटा मो घर जो प्लेन मिरर थाए ता पछटा कवरिंग थाए प्लायर कि गोटे आम आलमीरा फिटिंग कर दिया जाए तो से जा हूँ कौन क्या पछ पटटा ही इमेजटा क्रिएट हो तो से जो मिरर थी गार पड़ थो गार पछपट इमेज आसव आपरे रहा ऑब्जेक्ट या पाई गोटे इमेज आसला या गोटे इमेज आसव एम वन से भी कौटी आसो मिरर पछपटे आसला तो एम वन है आई वन या कैसे आई टू है तो बर्तमान देख जोटा जोटा इमेज है एम टू पाई पुणी या पाई से कौन हम ऑब्जेक्ट हम जोटा इमेज है एम वन पुणी एम टू पाई कौन हम ऑब्जेक्ट हम देख ये भलसे बुझे मुझे गोटे लंबे दूसरी घर ठाई दूसरे जोटा एम टू पाई इमेज है कौटा है आई टू देख से देख एम वन सीधार एमती अच्छी से पुणी एम वन कौन हम ऑब्जेक्ट जो ऑब्जेक्ट है यार इमेजा कौ पटे आसो जो मिरर अच्छे यहाँ एटा ऑब्जेक्ट है क्या एम वन तो इमेजा कौ पटे आसो पछपटे आसला पछपटे आसगला आसला नाम देली आई टू बुझी कथा समस्ते मिरर पछपटे आसला एपटे आसला
তারপরে যেটা এম ওয়ান পাই ইমেজ হল সেটা আই ওয়ান সেটা পুনি এম টু পাই কোন হব অবজেক্ট এম টু মিররটা এমতি অছি এটা রইলা অবজেক্ট ইয়ার ইমেজটা কোঠি আসিব ঠিক তলে যে তলে যে আসিব আসিকিনা মিশি গলা কেঠি দেখি পারছো মিরর মিরর তল কোটা এইঠি আসুচি আসিকিনা মিশি গলা কোঠি আই থ্রি মিশি তো দুইটা ইমেজ জায়গারে সে দুইটা ইমেজ মিশিকিনা গোটে হি জায়গার প্রডিউস হয়ে গেল আসিবা কথা দুইটা ইমেজ দুইজন সারা গোটে জায়গায় কোইনসাইড করি গেল কোইনসাইড করি তাহলে ইমেজ কেটে আসিলা গোটে ও দেখিবা কাউন্ট করে টোটাল কেটে আসিলা দেখ এক দুই এটা কেতে চারটা হবা কথা গোটে কোইনসাইড করি গেল সেথিপাই সেটি মাইনাস ওয়ান করা বুঝিলা সেপাই ইমেজ ফরমেশন তিনটা হল হলা তো বর্তমান এটি দেখ এটি মিরর কেতটা আছে আমার এটি দুইটা এক্স অ্যাক্সিস গোটে ওয়াই তো এক্স ওয়াই যদি আমার এক্স ওয়াই প্লেন রে মিরর থিব দুইটা অ্যাক্সিস রে মিরর থিব সেতবেলে নম্বর অফ ইমেজেস কেতে আসিলা হলা কি আউ গেমতি কোশ্চেন ধরে পড়িছিলা সেই কোশ্চেনটা কই দউছি যদি আমার ইফ মিরর ইজ প্লেসড অ্যালং এক্স কমা ওয়াই এন্ড জেড অ্যাক্সিস তিনটা অ্যাক্সিসে থিব then number of images equal to d तो क्वेश्चन थर फट क्वेश्चन बोल गेला सीधे सीधे तीनटा मिरर रखाइ छी एडी केतरा थिला दुईटा एने केटा आसी गेला तीनटा तीनटा माने x y z देखो पिलान जो तुम घरे बसी छौ मुसे देखै दु छी तीनटा मिरर केमति अछि तुम जे तळे बसु छौ से तळे गोटे मिरर लागी छी साइड कांथरे गोटे लागी छी साइड कांथरे गोटे लागी छी आउटे सेलिंग रे लागी हला कि सेलिंग माने उसी कटा सेलिंग माने कोटा तो तीन टा म्यूचुअली परपेंडिकुलर हला कि माने मु कहि दु छी केमती हमरा हो छी छटा दोरा में घोरटा कहबा इति हला कि ए बोर्ड टा को देख पछै बोर्ड रे गुटा भाबिनो मिरर एटा गुटा मिरर हला कि आ गुटे मिरर होछु कोटा एटा साइड वाल गुटे मिरर आ गुटे सेलिंग होछि उपरटा होछु गुटे मिरर हला तो तको तीन टा मिरर भीतर एंगल देखो केते डिग्री आसु छी 90 डिग्री एटा गुटे वाल रहला ना आ सेलिंग टा गुटे रहला तो केते डिग्री 90 डिग्री एटा संगे साइड वाल संगे एटा भी केतरी कोची 90 डिग्री तो तीनटा सर म्यूचुअली किसो आले परपेंडिकुलर एठी भी परपेंडिकुलर थिले इकर केतरा थिला दुईटा एना आसला तीनटा माने पाई दे 50 नंबर ऑफ इमेजेस कर ठीक लॉजिक अप्लाई करबा या बढ़िया आंसर बाहर जीवो किछु कष्ट नै डायग्राम करबा त 3D डायग्राम टी कष्ट होबो हमें को लॉजिक अप्लाई कर अच्छा प्रथम देखो एटी जे ऑब्जेक्ट बाय इमेज सेरी होतला एटी केतरा मिरर थिला दुईटा दुईटा पई आगे m1 पई गुटे m2 पई गुटे तापर कोइनसाइड होला तो आगे जतेटा मिरर थिबो सेतेटा आगे इमेज थिबी तो एटी दुईटा थिला बोली प्रथम दुईटा जेरी हला एटी केतरा आसी तो प्रथम तीनटा जेरी हेगला गुटे x पई गुटे y पई आ गुटे z पई बुझियाला तापर कोइनसाइड आसीबो कोइनसाइड केम कोइनसाइड होची केतरा मिरर पई दुईटा मिरर पई तो दुईटा मिरर पई कोइनसाइड जदी करिवो माने x y पई गुटे पॉइंट कोइनसाइड करिवो y z पई गुटे कोइनसाइड करिवो आ गुटे एक्जेड पे कोशिश करबो ओर केटा हे गला ताले 3 3 6 टा हला कि जदी रूम रे में काच लगे देबी ताले इमेज केमते आसीबो एटी 6 टा हला आ गुटे कोटा आसीबो एक्स वाई आउ जेड तीनटा कॉम्बिनेशन रो तांकर भी गुटे पॉइंट आसीबो जोठी इमेज टा पॉइंट साइड गो केना एटी दुईटा थिला बे दुईटा रे आसीला ओडी तीनटा आछि तो प्रत्येक रो गुटे गुटे हला तापर दुई दुईटा रो गुटे कोइनसाइड करला तापर तीनटा को नेकी तो गुटे जगह आसुथिबो जोडी कोइनसाइड करूथिबो तो सेई जो कोइनसाइड करला टोटल नंबर ऑफ इमेजेस केतरा आसला इटी किलो समस्त कथाटा जे तीनटा रो गुटे पॉइंट रे कोइनसाइड करथिबो आमे जे क्यूब बनाउछो समस्त गुटे पॉइंट आसीबो जोठी जोठी एक्स भी थिबो वाई भी थिबो जेड भी थिबो आ एमती भी थिबो एक्स वाई थिबो वाई जेड थिबो जेमते आमे ड्रा करछि एक्स वाई जेड एक्सिस पर लेके रुकी एटाने x y z हला कि देखो तोर एठी पॉइंट आसला ए पॉइंट नाम दिली ए एटा माने कोठी कोठी होई x आउ y एटा तोर b आसला y z रे होछि तीनटा आसला x आउ z आसला बोसो गेला आ गुटे पॉइंट त आसीबो ना जोठी x y z तीनटा सारा थिबे त सेही पॉइंटटा कोइनसाइड तबे टोटल केतरा हला दुटा थिले x y रे थिले तीनटा ये रे से सात त को मन लेखि त समस्या एटा को मन लेखिबो नंबर इमेज केतरा आसला सात सर्कस फर्कस जे जाइबो केबे सर्कस रे एमती गुडे मिरर मिरर वाल गुडे अछि केबे देखि तो फिल्म फिल्म देखि दिबो चारि आड़े काचो लागि दिबो दुपटा रास्ता खोजि पाउनो छै हला कि हजु तो वैसे हजु एटा सुत फॉर्मेशन एडी करा जाय
है नंबर अफ जम्प मैंने एट ए टाइम जो लोकटा रूम भेत गुराक सात टाइम देखा मैं सतटा तार चेहरा देखु थोड़ा रास्ता हजि जो से पाइला तो भल नपाइले काचरे कुटी हो बारंबार है फिल्म रे जो देखा सर्कस फर्कस देखा यहाँ कि बहुत बहुत फिल्म रही हाँ तीन टा लेखा रखते मैंने चारिपटे कवरिंग कर उपरे भी थी सैड्रे भी थी हरियाणा मैंने से रास्ता मिले मैंने एट ए टाइम सतटा आम देहरे भी सतटा इंद्रिय अच्छे पूरा सतटा सेन्स कम दबन सत नंबर सेन्स कम दिए ना छः नंबर सेन्स अटकी जाए खाइ रास्ता पाया बड़ कष्ट सत नंबर सेन्सटा है ब्रह्मा को समय सेटा को पहुँची हम ना सतटा ही एंडिंग होता जे लोग मैंने एटी सेटी गोटा खाला पाइब रास्ता एमती नुह धर तू तेज छाड़ दी 15-20 मिनट हजू थी मैंने हजी एटी सेटी काच घर पिटी हूँ तरह पाइब हाथ मारे रास्ता पाइबी मानले एमती मिरर गारे जो भाजबु मु देखिक रास्ता काढ़ी सेमती पाइबू ना क्या सात नंबरटा कम दब ना से जिते जहाँ भी हेल्बी आम व्वाल्टा को देखुचे थ्री डायमेनसन देखुचे ना व्वाल्टा थ्री डी ना थ्री डी सब नंबर अफ इमेज लास्ट के मनुष्य सेन्स भी होती है ना लास्ट मैंने जितकी हाइट थो से हाइट एक्चुअल न था रिफ्रैक्शन अर्जुन कथा आसो रिफ्रैक्शन कहुए मिरेज फॉर्मेशन जो पाठ अच्छे बहुत किसी कॉन्सेप्ट जानवर से जानवे से कमी शिकार करते मिरेज फॉर्मेशन रिफ्लेक्शन पढ़ा ना अच्छा ताले ये पार्टा सरला रिफ्लेक्शन पार्टा सरला प्लेन मिरर र स्पेरिकल मिरर है कि स्पेरिकल मिरर बर्तमान एना रिफ्लेक्शन प्लेन मिरर पार्ट कंप्लीट रिफ्लेक्शन लास्ट पार्ट आसूँ स्पेरिकल मिरर है कतेका बही देखिए यूँ स्टार्ट कर प्लेन मिरर जी क्या कहगला से अल्प कतेका पॉइंट में लिखन कितु परीक्षा कितना पढ़ी से प्लेन मिरर जो क्वेश्चन कहगला पोजिशन भेलोसीटी रेट प्राक्ट कर देखो तुम टेस्ट वार्क किण दौड़े प्रिवियस इयर क्या जापर से क्वेश्चन को स्पीड होती प्लेन मिरर भी छाड़बनी भलसे प्राक्ट कर तो बर्तमान स्टार्ट करेंगे स्पेरिकल मिरर रे स्पेरिकल मिरर कौन टा समस्त पढ़ी आस स्कूल कनके मिरर गोटे कनभेक्स मिरर उत्तल गोटे अवतल अवतल से तारि भी कह स्पेरिकल मिरर एक्चुअली कौन होमर तो रहा पूरा स्पेरिकल रहा है कि स्पीयर रहा स्पीयर गोटे पर्सन मुझे काटिकी बाहर करदेवी है कि स्पीयर जो मुझे काटिकी बाहर करदेवी आईदार ये पट साइड रू कट करी कि पट साइड रू कट करी जदि मुझल स्पीयर रू तो एपट सेक्शन टा कट करदेवि बाहर करके नहीं आसवि ताले आ पछट को मुझे कौन करी सिल्वरिंग करदे कि मैंने कभर करदे जी लाइट टा आर पटे पास करना जीक लाइट पड़ सबुका रिफ्लेक्ट होना पलि आस मिरर टा को नाम दी किस ये कनकेव मिरर कनकेव या ही नाम दी कनकेव आदि एपट सैड टा काटिक आपट सैड टा नाम दी कनभेक्स है कि गोटे कनकेव आ गए कनभेक्स कनकेव हूँ एपटर कट करके आनभेक्स हूँ एपट को आला कि हाथ में सब देख करपट चामुच देख देखते एपटा हूँ देखे किस कनकेव एपट देखे किस हम कनभेक्स है कि तो यहाँ है कनकेव आ गए कनभेक्स तो यार एप्लिकेशन बहुत अच्छे कनकेव कनभेक्स सबुआ यूज कराए गाड़ी मोटर यूज करा स्ट्रीट लाइट भी यूज कराँच आमर जैसे सब पॉलिशिंग करवाई कि डेंटिस्ट मैंने भी यूज करती बहुत जिनस यूज कराए कनकेव कनभेक्स है बहुत एप्लिकेसन यार अच्छे आउ गोटे ऑब्जेक्ट को पार्टिकुलरली व्यू करने दूर देखा कि पाखरे बहुत पाखर अच्छी देखा आम गोटे जिन बहुत दूर थी आमको देखा कि अति पाखे थे भी आमको देखा तो से देखे जी हेल्प कर जो मिरर टा सी हूँ कि आम कनकेव आउ किए कनभेक्स जेनेली गाड़ी में आम ऑटोमोबाइल लगी कनभेक्स मिरर है कि देखो काचटा लिखाई थे गोटे इंग्लीश्रे
ଅବଜେକ୍ଟ ଆର୍ କ୍ଲୋଜର୍ ଦେନ୍ ଦେ ଏପିୟର୍ ସପୋଜ୍ କାଚରେ ଲେଖା ହେଇଥାଏ, ଯେଉଁ ଗାଡ଼ିରେ ବସିବ ତ ଲେଖା ହେଇଥିବ କାଚରେ, ପଡ଼ିବ କେବେ ହେଲା କି ଏଠି ପଢ଼ନ୍ତିନି, ଲେଖା ହେଇଥାଏ ହେଲା କି। ସେଟା ମାନେ ହେଉଛି ଅବଜେକ୍ଟ ଆର୍ କ୍ଲୋଜର୍ ଦେନ୍ ଦେ ଏପିୟର୍ ମାନେ ଗାଡ଼ିଟା ତା ପଛପଟେ ଗାଡ଼ି ଆସୁଛି ନା ଆଣିବି କେମିତି, ପଛପଟେ ଗାଡ଼ି ଆସିବ ଏବେ କ'ଣ କରିବି, ମୁଁ ସେ ମିରର୍ ଦେଖିବି ତ ମୋତେ ସେଇ ମିରର୍ରେ ଗାଡ଼ିଟା ବହୁତ ବଡ଼ ଦେଖାଯିବ କିନ୍ତୁ ସେ ମୋଠୁ ବହୁତ ପଛରେ ଥିବ ହେଲା କି, ମାନେ ସେ ବହୁତ ପଛରେ ଅଛି ନା, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଜାଣିବି କେମିତି, ସେଇଟାକୁ ସେ ଫୋକସ୍ କରିକିନା ମିରର୍ରେ ମୋତେ ବଡ଼ କରି ଦେଖୁଛି। ଅବଜେକ୍ଟ ଆର୍ ଅବଜର୍ଭ କ୍ଲୋଜର୍ ଦେନ୍ ଦେ ଏପିୟର୍, କ୍ଲୋଜର୍ ମାନେ ଯେମିତି ଏପିୟର୍ ହେବା କଥା, ଯେମିତି ଆମକୁ ଏପିୟର୍ ହେଉଛି ତାଠୁ ସେମାନେ କ୍ଲୋଜର୍ ନାହାନ୍ତି। ମାନେ କି ସେଟା ହେଲେ କ'ଣ ହେବ, ଯେ ଲୋକଟା ତ ଗାଡ଼ି ଟର୍ଣ୍ଣିଂ କରିବ ତାହେଲେ ସେ ଜାଣିପାରିବ ଯେ ପଛରେ ଗାଡ଼ିଟା ଆସୁଛି, ଯଦି ସେ ଦୂରରେ ଅଛି ଆମକୁ ସେ ସାନ ଦେଖାଇଥାନ୍ତା ତାହେଲେ ଲୋକଟା କିସ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଟର୍ଣ୍ଣ କରିଦେବ, ଆଉ କିଛି ମାନିବନି। ସେ ମୁମେଣ୍ଟରେ ଗାଡ଼ି ତ ଯେଉଁଠି ବ୍ରେକ୍ ମାରିଲେ ସେଇଠି ତ ରହିବନି ନା, ଗାଡ଼ି ବ୍ରେକ୍ ମାରିଲା ପରେ କିଛି ବାଟ ଗଲା ପରେ ଷ୍ଟପ୍ ହେବ, ସେଥିପାଇଁ ସେ ତାକୁ ଟର୍ଣ୍ଣିଂ କରିତେ ସୁବିଧା ହେବ ଗାଡ଼ି ମୋଟରରେ। ସେଥିପାଇଁ ଯଦି ଆମେ ରାସ୍ତାରେ ଯାଉଛେ ଯଦି ତାକୁ ବଡ଼ କରି ଫୋକସ୍ କରୁଛି ତା ମାନେ ସେ ଆମଠୁ ଟିକେ ଦୂରରେ ଅଛି ତାହେଲେ ଆମେ ତାକୁ ଦେଖିକି ଟର୍ଣ୍ଣ କରିପାରିବା। ଯଦି ସେ ଆମର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସଟା ମାନେ ବହୁତ ଦୂରଟା ସେ ବହୁତ ଦୂରରେ ଦେଖାଇଥାନ୍ତା ତାହେଲେ ସେଇ ଜିନିଷଟାରେ କ'ଣ ହେଇଥାନ୍ତା, ଗାଡ଼ି ମୋଟରରେ ବହୁତ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ହେଇଥାନ୍ତା। ସେତେବେଳେ ଯେବେ ତୁମେ ମିରର୍ ଦେଖିବ ସେ ୱାଟା ପଢ଼ିବ ଅବଜେକ୍ଟ ସାର୍ କ୍ଲୋଜର୍ ଦେନ୍ ଦି ଏପିୟର୍, ସେଇଟା ପଢ଼ିଲା ପରେ ଜାଣିପାରିବ ଯେ ସେଇଠି ଅବଜେକ୍ଟକୁ ବଡ଼ ଆକାରରେ ଦେଖିବାର କାରଣ ହେଉଛି ଯେ ଗାଡ଼ି ମୋଟରରେ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟଟା ନ ହେବା ହେଲା କି, ଷ୍ଟପ୍ କରାହେଉଛି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ କନକେଭ୍ ବା କନଭେକ୍ସ ମିରର୍ ମୋତେ କହିବା, ୟାର ଡେଫିନେସନ୍ କହିବା କନକେଭ୍ ମିରର୍ର, ଦେଖ ସମସ୍ତେ କନକେଭ୍ ଡେଫିନେସନ୍ଟା, ଇଫ୍ ଦି ଥର୍ଡ ପାର୍ଟ bulging towards center then it is concave bulging part ta kisu kahuchi the core part is bulging towards kisu kahuchi center। ମାନେ ଯେ କର୍ ପାର୍ଟଟା ରହିଛି ନା, ଯଦି ସେଣ୍ଟର ଆଡ଼କୁ ଢଳିକି ଥିବ ସେଣ୍ଟର ପାଖକୁ ତାକୁ ହିଁ କୁହାଯାଉଛି ଆମର କନକେଭ୍, ଯଦି ସେଣ୍ଟରକୁ ବାହାରକୁ ହେଇକି ଥିବ ତାକୁ ନାମ ଦିଆଯାଇଛି କନଭେକ୍ସ। ତେବେ କନକେଭ୍ କହିଲା କର୍ ପାର୍ଟ ଇଜ୍ ବଲଜିଂ ଟୁୱାର୍ଡ ସେଣ୍ଟର, ତାକୁ କନକେଭ୍ କୁହାଗଲା। ସେକେଣ୍ଡରେ ଆସୁଛି କର୍ ପାର୍ଟ bulging MA center then it is ସେଣ୍ଟର ପାଖକୁ ଯିଏ ଥିବ ତାକୁ ନାମ ଦିଆଯାଇଛି କନକେଭ୍, ସେଣ୍ଟରରୁ ଏବେ ଯିଏ ଥିବ ତାକୁ ନାମ ଦିଆଯାଇଛି କନଭେକ୍ସ ହେଲା କି। ଆଚ୍ଛା ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ପେରିକାଲ ମିରର୍ ଆସିଲା, ସେଇଟା ଯେଉଁଟାକୁ ଆମେ କଟ୍ କରିବା ଗୋଟେ କନକେଭ୍ ଗୋଟେ କନଭେକ୍ସ, ସିଲଭରିଂ ପାର୍ଟଟା ପଛପଟ ରହିଲା ହେଲା କି, ଦେଖ ବୋଲସେ ୟାର ଏବେ ପାର୍ଟଟାକୁ ସିଲଭରିଂ କରାହେଇଛି, ୟାର ଇନର ପାର୍ଟକୁ ଦେଖ ସିଲଭରିଂ କରାହେଇଛି, ସେଥିପାଇଁ କୁହାଗଲା ଇଏ ଏବେ ଫ୍ରମ୍ ସେଣ୍ଟର ଅଛି, ମାନେ ଭିତରଟା ସିଲଭରିଂ ହେଇଗଲା ନା, ସେଣ୍ଟର ପାଖଟା ସିଲଭରିଂ ହେଇଛି, ସେଣ୍ଟର ବାହାରଟା ସିଲଭରିଂ ହେଇଛି। ତମେ କର୍ ପାର୍ଟଟା ବଲଜିଂ କାହା ପାଖକୁ ରହିଲା, ସେଣ୍ଟର ପାଖକୁ, ୟାର କିସ ଆସିଲା ଏବେ ଫ୍ରମ୍ ସେଣ୍ଟର। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ କନକେଭ୍ କନଭେକ୍ସ ଆସିଲା ପରେ ୟାର କେତେ ଟର୍ମ ଅଛି, ସେ ଟର୍ମ ଆସୋସିଏଟ୍ କି ମୁଁ କହିଦେଉଛି କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ ଟର୍ମ ରହିଛି, କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ ଟର୍ମ ରହିଛି, ଟର୍ମ ଆସୋସିଏଟ୍ ଇନ୍ ସ୍ଫେରିକାଲ ମିରର୍, ଟର୍ମ ଆସୋସିଏଟ୍ ଇନ୍ ସ୍ଫେରିକାଲ ମିରର୍, ସ୍ଫେରିକାଲ ମିରର୍ କେତେ ଟର୍ମ ଅଛି ସେ ଜାଣିବା। ଆଚ୍ଛା ସେଠି ଏକ ନମ୍ବର ଆସୁଛି କ'ଣ କ'ଣ ଟର୍ମ ସବୁ ରହୁଛି, ଏକ ନମ୍ବର ଆସୁଛି ପୋଲ, ପୋଲ ଦେଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏପଟେ ଖାଲି କହିଦେଉଛି ତାପରେ ମୁଁ ଡାକିଦେବି, ଲେଖିବ ପୋଲ, ପୋଲଟା ଲେଖ ସମସ୍ତେ, ମୁଁ ଡାକୁଛି ପୋଲଟା, ଦେଖ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ସେଣ୍ଟର ପାର୍ଟ, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ସେଣ୍ଟର ପାର୍ଟ
of the spherical mirror. It is the center part of the spherical mirror. नंबर लेखो प्रिंसिपल एक्सिस, दुई नंबर लेखो प्रिंसिपल एक्सिस, स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू पोल, स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू पोल इज नॉन एज principal axis, known as principal axis. Hard like center of curvature, center of curvature the normal drawn from the spherical part and meet at one point on the principal axis, meet at one point on the principal axis, and this point is known as center of curvature. नेक्स्ट अब लिखो रेडियस ऑफ कर्वेचर, रेडियस ऑफ कर्वेचर, रेडियस ऑफ कर्वेचर लिखो द डिस्टेंस फ्रॉम, द डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर टू पोल, डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर टू पोल इज कॉल्ड रेडियस ऑफ कर्वेचर. अब लगो फोकस, लगो इफ द प्रिंसिपल एक्सिस, if the incident ray is parallel to principal axis, then reflected ray must be, reflected ray must be meet at one point, meet at one point is called focus. फोकल लेंथ, फोकल लेंथ, इट इज द डिस्टेंस बिटवीन, इट इज द डिस्टेंस बिटवीन फोकस एंड पोल. फोकस एंड पोल लास्ट वन लिखो सेवन रे एपरेचर, एपरेचर एपरेचर इट इज द कर्वेचर पार्ट, इट इज द कर्वेचर पार्ट ऑफ द स्फेरिकल मिरर, इट इज द कर्वेचर पार्ट ऑफ द स्फेरिकल मिरर. हला चला
দেখো এই টার্ম খালি কই দউছ না হইছি এই যে টার্ম আছে কোয়া গলা টোটাল সাতটা কোয়া গলা এই সাতটা টার্ম কু বর্তমান আমি এক্সপ্লেইন করি ডায়াগ্রাম দেখো গুটে কনকেভ বা কনভেক্স নি কইছি ভালোরে বুঝিবে সমস্তে এটা হলো আমার কোয়া গলা কনকেভ মিরর এফোরটা যেমন আসলে কি কনভেক্স কনকেভ আউট আসলে কনভেক্স হলো বর্তমান পোল প্রথম কইছি পোল পোল দেখো ডেফিনেশন মু ডাকিছি ইট ইজ দা সেন্টার পার্ট অফ দি স্ফেরিক্যাল মিরর হলো কি বর্তমান সেন্টার পার্ট অফ দি স্ফেরিক্যাল মিরর মানে হচ্ছে কোন দেখো এটি এই যে আমি ড্র করতে নাই মিররটা কনকেভটা এই কনকেভ রো যো সেন্টার পার্ট আসুছি মানে কোটা এটা প্রথম সেটা এই পয়েন্টটা কোন নাম দিয়েছি পোল বুঝিলা এমপি এই কার্ভেচার রো ইয়া সেন্টার পয়েন্টটা ইয়াকো নাম দিয়েছি পোল হলো तो ये जो स्पेरिकल मिरर टा में ड्रा करूचे एई केस रे स्पेरिकल मिरर टा तार सेंटर पार्ट को नाम दियै छी पोल और एई पोल को धरा जाय ओरिजिन जेमते मु प्लेन मिरर रे को धरिसि ओरिजिन सेंटर को यार भी सेमती एई पोल को धरा जाय ओरिजिन सेकंड पोल पर आसुचि प्रिंसिपल एक्सिस हला कि अच्छा प्रिंसिपल पूर्वर मुटे कहि दउचि 7 नंबर पॉइंट छोटियाटा अपर्चर अपर्चर कोन एक्चुअली देखो जे मु लिखि छी एबी नाम देली एबी देखो जों सेटा एबी टा को कह जाय अपर्चर कर्वेचर टा कहो छि अपर्चर ए बीटा अपर्चर पी टा ला सेंटर प्रिंसिपल एक्सिस देखो प्रिंसिपल एक्सिस कह दउ छि दि स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू कहै छि पोल त माने ए जे स्ट्रेट लाइन टा पास करला को पोल या कोई कह दउ छि प्रिंसिपल एक्सिस ये बिचली पास करिबो पटे ताला प्रिंसिपल एक्सिस बुझियला पोल हला हमर सेंटर अपर्चर हला ए बी ओ छोटा सिल्वरिंग कराई छि प्रिंसिपल एक्सिस जोठी पोल देकी पास करितिबो लाइन टा ता कोई कह दउ छि प्रिंसिपल एक्सिस सेंटर ऑफ कर्वेचर सेंटर ऑफ कर्वेचर या सुचे केस रे देखो बोलसे यदि एथु गुटा मु डायग्राम को देखि दो सेंटर ऑफ कर्वेचर एथु गुटा पॉइंट हो बुझियला तो जे कोन गुटा पॉइंट करबि से पॉइंट गुटा नॉर्मल ड्रा करबि नॉर्मल नॉर्मल माने से सरफेस आर केते डिग्री करतिबो 90 डिग्री तो सही जे नॉर्थ सही पॉइंट नॉर्मल टा ड्रा करबि ए पॉइंट नॉर्मल ड्र कर जो पॉइंट रे स्ट्राइक करूची जो पॉइंट रे स्ट्राइक करूची प्रिंसिपल एक्सिस रो ए पॉइंट को नाम दिया है सेंटर ऑफ कर्वेचर हला सेंटर ऑफ कर्वेचर से पॉइंट जो नॉर्मल टा ड्र कर सरला प्रिंसिपल एक्सिस रो जो मिसो ताको नाम दिया है सेंटर ऑफ कर्वेचर देखो मुझे कही दूसरी सेंटर कर्वेचर टा केमती है प्रोसेस कही दूसरी एटा थला पूराटा होची स्फेरिकल मिरर ए पूराटा होची कोनटा हमर स्फेरिकल मिरर कनकेव होची को पार्टा एटा हला हमर कनकेव तो वर्तमान देखो मुइटी आधा पार्टा करची ना जदी एटा मु फुल स्फीयर करबी तले मु एटा को पूरा कंप्लीट करबी ए फुल स्फीयर रो सेंटरटा जो उठी आसीबो सेंटर एटा कोई नाम दिया जे सेंटर ऑफ कर्वेचर तो मतलब ए जो सेंटरटा आसीबो ए जो सेंटरटा आसीबो फुल स्फीयरटा ड्रा करला पर आसीबो बोलत आसीबो ना फुल स्फीयर टा आमे इमेजिन करी ड्रा करबा तबे जाई कि आमे सेंटर ऑफ कर्वेचर पाइबा आ सेई जो इमेजिन करी कि नहीं आमे सेंटर पाई परिबा सेति पै केवल सेंटर कोहा जाउनी सेंटर ऑफ कर्वेचर कोहा कर्वेचर मींस आमे इमेजिन करी कि ना फुल स्फीयर कंप्लीट करी कि सेंटर टा ड्रा करबा ताको ही नाम देजी सेंटर ऑफ कर्वेचर हला तो सेति पै सेई फुल स्फीयर आमे फुल स्फीयर टा ड्रा करी कि ना पाई परिबा सेंटर ऑफ कर्वेचर और सही देख यू लाइन ड्र करेंगे किस कह जाए रेडियो तो ये लाइन टा देख यही पॉइंट सागर के डिग्री कर 90 डिग्री कर मुझे नॉर्मल टा 90 डिग्री रेडियस ऑफ कर्वेचर रेडियस जानते समस्त सेंटर रु एनी सरफेस को जीवा सेंटर रु एनी पॉइंट सरफेस को जीवा ये डिस्टेंस को नाम दिखाई रेडियस ऑफ कर्वेचर है रेडियस ऑफ कर्वेचर कर्वेचर किमें आसला इमेजिन करी करा हो रेडियस टा आपे आसीबो तो खाली रेडियस को आ जाऊ कर्वेचर को आ फोकस फोकल लेंथ फोकस देखो पतन बुझौ छी जदी गुटे इंसिडेंट रे एमपी स्ट्राइक करला इंसिडेंट रे हला वर्तमान नॉर्मल एटा बोलस देखो नॉर्मल एटा कोना रिफ्लेक्टेड रे कोडे आसीबो एटा रिफ्लेक्टेड रे त जानि पछु बे रिफ्लेक्टेड रे कोडे आसीबो तळको आसीबो ऊपर को जीवो नॉर्मल एटा लाइन टा रिफ्लेक्टेड कोडे आसीबो तले तळकु आ रिफ्लेक्टेड तळकु आसीला आसीला पर जो पॉइंट रे मीट करिला सेही पॉइंट को नाम दियै छी फोकस बुझियला
प्रिंसिपल एक्सिस रो जो पॉइंट रे रिफ्लेक्टेड रे टा मीट करिवो ताको ही नाम दिया छी फोकस हला सेटा मिलला फोकस तापर कोन आसु जेटा रे फोकल लेंथ फोकल लेंथ तो देखो फोकस ऑफ पोल सेपरेशन याको ही कोआ जाउ छी फोकल लेंथ हला ताको नाम दिया छी तो पाई गेले हम एटा रे सब टर्म का कोआ गला पोल प्रिंसिपल एक्सिस सेंटर ऑफ कर्वेचर रेडियस ऑफ कर्वेचर फोकस फोकल लेंथ एपरे एथि देखो सेम ड्रॉ करी पोल आसीला अच्छा या सेंटर टा पटे आसला ना से पूरा या सेंटर टा को पटे आसीबो कॉन्वेक्स मिरर रो डाण पटे ना बा पटे यार फुल स्क्वायर कंप्लीट करले को पटे आसीबो स्क्वायर टा एपट पळेबो ता सेंटर टा ए पटे आसीबो हला सेंटर ए पटे आसला सेंटर रो पोल डिस्टेंस किसो हिजीबो एटा रे आर एटा तो नॉर्मल ड्रॉ करा गला बतन देखो ये भलो देखो समस्त एठी ए जो रेड गला आसीने स्ट्राइक कोला कन्वेक्स होला ए रेटा स्ट्राइक कोला स्ट्राइक कोला पर कोना कोडी जीवटा ऊपर कुतो को जीव खाउची रे नॉर्मल टा तले कोडी जीव जाले टा ऊपर ए रिफ्लेक्टेड रे तो ए रिफ्लेक्टेड रे टा प्रिंसिपल एक्सिस तो मीट करूनी आ हमें कहले रिफ्लेक्टेड रे जते बेले प्रिंसिपल एक्सिस रे मीट करिवो एटा को नाम देइला फोकस एटी मीट करूनी सेति पई एठी आमे ताकु पछ को डाइवर्ट करिकिना जबरदस्ती टाणी किना टच कर टाणा कौनपाई क्या सही रेटा के मीट करना ये केस देख यार जे आसा ये पॉइंट पछ को डाइवर्ट कर फोकाल तो कनकेव सेंटर फोकस बाँ पटे कनभेक्स सेंटर फोकस डाण पटे तो यार रेडियसटा देख समस्त नेगेटिव ना पॉजिटिव हम यार रेडियसटा पोलटा पटे सेंटर तो पोलटा को ओरिजिन धरा है ओरिजिन रे बाँ पटे अच्छी माइनस ये ओरिजिन डाण पटे प्लस फोकस देख फोकल लेंथ यार फोकल लेंथ माइनस हम बाँ पटे अच्छी तार फोकल लेंथ प्लस बुझीगला एक टर्म सब एसोसिएट होल्टा बुझीला तो सब टर्म का तो ये बेसिक सब इंट्रोडक्शन दे दिगला मिरर केस रहा जीव आउ इमेज फॉर्मेशन करा हालांकि